Assalamu alaikum everyone. I welcome you all to the second day of this workshop hosted by IEEE NCS. This session is going to be hosted by me, Sardar Mohammed Maas, a student of Electrical Engineering from NUD. As you are all aware that we are gathered here to upgrade ourselves by learning full stack development with Google Cloud deployment. As much as the name sounds interesting, so would be this workshop. And for that, we have a Python developer and cloud enthusiast as our trainer. He is a primary engineering and architecture manager at Al-Nafi Consulting. So without further ado, let's welcome Mr. Kamran Hassan. Thank you, Maas, for introducing me. Let me share my screen first. Sure. Before Kamran starts, there are a few things I would like to remind you all. Firstly, I noticed that yesterday, some of the participants who were not present in the meeting had filled the feedback form that were provided to you by us. So kindly make sure that something like this don't happen today, because this meeting is being monitored and certificates should only be issued to those participants who are present in this meeting. Today, the feedback form will be posted at around 4 to 4:30 by me, and I will let you all know when I post the form. You will have to fill that form in order to receive the certificate, and the recording of this session will be emailed to you after when we send you the certificates. Kamran, you may start now. Sure. Thank you. So I personally welcome all of you to the second day of this workshop that is on full stack web development with GCP Google Cloud Platform deployment. It's been hosted by IEEE NCS, and if we talk about what's intended basically to teach in this workshop is that how the web application works and how we can basically create a web application from scratch and deploy it on the cloud servers. So basically the whole life cycle of software development life cycle is being discussed here. So this is the second day of this workshop. Agar hum baat karenge humne previously kya discuss kiya to aur hamara kya agenda tha is total workshop mein. So for those of you who weren't present yesterday due to the power breakdown or whatsoever reason, तो उनके लिए मैं बताते जाऊँ हम लोगों ने डिस्कस किया कि हम लोगों ने वेब डेवलपमेंट इन जनरल डिस्कस की. हमने डिस्कस किया कि हम वेब डेवलपमेंट में फ्रंट एंड क्या होता है, व्हाट्स द टेक्नोलॉजी बिहाइंड बैक एंड, और हाउ कैन वी कनेक्ट दिस फ्रंट एंड बैक एंड थ्रू रेस्ट APIs टू मेक अ फुल स्टैक वेब वेब प्लेटफॉर्म, राइट. सो हमने ये डिस्कस किया, हमने लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स डिस्कस किए थे कि वर्कशॉप में हम लोग क्या सीखने जा रहे हैं और हमारा क्या ऑब्जेक्टिव है. फिर हमने टारगेट ऑडियंस का बताया था कि बेसिक पाइथन नॉलेज होनी चाहिए, राइट. एंड देन मार्केट ट्रेंड्स की अगर हम बात करें तो हमने मार्केट ट्रेंड्स डिस्कस किए कि किस कौन कौन सी कंपनी बिग जायंट्स जो कि हम लोगों के रेगुलर यूज में होती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल इंस्टाग्राम और बिटबकेट और यूट्यूब, इनके बैक एंड पे कौन सी टेक्नोलॉजीज चल रही है, हमने ये डिस्कस किया. सो लेट मी फॉर्मली इंट्रोड्यूस मायसेल्फ टू दोस हु वरंट प्रेजेंट यस्टरडे. आई एम बेसिकली अ स्टूडेंट ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग in an NIT university at the moment, and currently I'm also working as a Python developer and Python and React developer, and I'm in Al-Nafi Consulting and Al-Nafi group as well. So it's been around one year in Al-Nafi, and I've been exposed to different developing different REST APIs, managing cloud servers, managing the backend servers logic, and making chatbots and automating organization stuff. So this is what I have been doing for the past years in Al-Nafi, and this is what I will be teaching basically in this workshop today. So Al-Nafi mein bahut acha kiya, bahut maza aaya. Al-Nafi ke sath hum logo ne Pakistan ki first customized Linux distro design ki, jiska naam hai Nafi Linux, and it comes with all the hacking tools and development tools pre-install in it, so you don't need to install any tool. आपको burp suite चाहिए, आपको nmap चाहिए और metasploit framework चाहिए, या फिर आपको VS Code, code editor चाहिए, anaconda चाहिए, development. So those for those who are into development and security, cyber security stuff, Nafi Linux is the first go to for them. तो Nafi Linux अगर आप development में है और security है, तो I would highly recommend के nafi.com/labs में जाके आप उसको डाउनलोड करें, या फिर उसकी USB ले लें और उसको अपनी डिफैक्टो लिनक्स डिस्ट्रो बनाएं, क्योंकि दैट्स बेसिकली द फर्स्ट पाकिस्तानी
first made in Pakistan Linux distro. All right. So let's move on to the next slide. हमने discuss किया कल के full stack web development in general क्या होती है, उसमें कौन कौन सी technologies front end पे चल रही हैं, कौन सी latest technologies back end पे चल रही हैं, and databases कौन सी connect कर सकते हैं हम लोग, relational databases, non-relational databases. तो database आज हम cover करेंगे काफी ज़्यादा in depth, क्योंकि आज जो हमारा phase है वो deployment का है. हमने डिस्कस किया था लास्ट टाइम के हमारा जो व्हाट वी विल बी वर्किंग ऑन दिस वर्कशॉप इज डिवाइडेड इनटू फोर बेसिक कैटेगरीज. तो जो फर्स्ट पार्ट था डेवलपमेंट ऑफ अ वेब एप्लीकेशन फ्रॉम स्क्रैच यूजिंग जेंगो फ्रेमवर्क, दैट हैज बीन डिस्कस यस्टरडे. हमारा जो कल जो सेशन हुआ था उसमें हमने डिस्कस किया. तो आज जो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है वो है डिप्लॉयमेंट ऑफ द वेब एप्लीकेशन ऑन गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म. गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म पे बेसिकली अगर आप GCP सीख लें तो AWS एंड GCP ये बिग प्लेयर्स हैं, एंड OVHP इज आल्सो वन ऑफ द बिग प्लेयर्स इन यूरोप जो क्लाउड टेक्नोलॉजीज क्लाउड होस्टिंग में यूज की जाती हैं. तो हम लोग आज डिस्कस कर रहे हैं GCP पे. सही है, GCP और AWS में कोई ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, बस सिंपल ये है कि थोड़ा सा AWS थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता है, लेकिन सेम चीज़ अगर GCP पे ऐप इंजन चल रहा है तो अगर GCP पे क्लाउड स्टोरेज है तो AWS पे उसका S3 बकेट है. ठीक है, अगर GCP पे कंप्यूट इंजन है तो AWS के लिए EC2 इंजन है. तो ये चीज़ हम देखेंगे, चलते आएंगे तो हम लोगों को समझ आएगा कि क्या क्लाउड होस्टिंग क्या होती है. अगर मैं सिंपल शेयर्ड होस्टिंग पे कहीं पे किसी की प्लेटफॉर्म पे अपनी वेबसाइट अप्लाई कर दूँ बड़ा ईजिली हो जाती है, बट वो स्केलेबल और इतनी कस्टमाइजेबल और उसमें नेटवर्किंग की चीज़ें हमारे पास इतनी अवेलेबल नहीं होती. लेकिन क्लाउड का क्या फ़ायदा है हम ये भी डिस्कस करेंगे, क्लाउड पे ही क्यों हम लोगों को जब स्केलेबल एप्लीकेशन बनानी होती हैं. फॉर एग्जांपल अगर हम लोग यूट्यूब बना रहे हैं तो यूट्यूब अगर हम लोगों ने किसी पाइथन एनीवेयर और हेरोकू पे हम लोग डिप्लाई नहीं करते, हम लोग AWS या फिर मतलब स्केलेबल एप्लीकेशन जो है हमेशा ऐसे प्लेटफॉर्म से जो करते हैं जहाँ पे वो ऑटो स्केलिंग हो रही हो, वहाँ पे क्यूबनिटीज चल रहा है तो उसकी प्रॉपर कंटेनराइजेशन ऑर्केस्ट्रेशन हो रही है, तो और CI/CD पाइपलाइंस बन रही है सब, मतलब कंटिन्यूस इंटीग्रेशन. आज जो हम डिस्कस करेंगे वो CI/CD तो डिस्कस नहीं कर सकेंगे इन द शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, बट हम लोग देखेंगे किस तरह से हमने जो एप्लीकेशन कल बनाई थी तो उसको किस तरह से हम लोग डिप्लाई कर सकते हैं GCP पे. ठीक है, और उसमें क्या क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं. तो हम लोग बी वर्किंग मोर ऑन हैंड्स ऑन instead of basically showing the presentation to you guys, say, like a normal seminar. तो हम लोगों ने आज वर्कशॉप का नाम इसलिए दिया था इसको क्योंकि हम लोग आज जो हैंड्स ऑन काम करेंगे, हम कोड करेंगे, हम लोग डिप्लॉय करेंगे, सारी चीज़ें हैंड्स ऑन करेंगे. राइट, ओके, तो गिव मी अ सेकंड. मैं जरा अपना GCP ऑन कर लेता हूँ ताकि आप लोग स्टार्ट करा सकें हैंड ऑन. ऑलराइट, परफेक्ट. Let me share my screen again. Is my screen available? Kamran. Perfect. Thank you. So, okay. तो और जो थर्ड फेज होगा हम लोग डिस्कस करेंगे कि हम लोगों ने वेब एप्लीकेशंस में और डिफरेंट नेटवर्क्स में वल्नरेबिलिटी असेसमेंट्स और इसकी स्कैनिंग किस तरह की जाती है ताकि हम लोग जो बग्स हैं हमारी एप्लीकेशन में, सिक्योरिटी लूप होल्स हैं, उसको डिटेक्ट कर सकें एंड देन उसके ऊपर काम कर सकें कि उसको किस तरह एलिमिनेट कर सकें. ठीक है, फाइनली हम लोग इंटर्नशिप और जॉब चैलेंज की बात करेंगे क्योंकि जो कल वर्कशॉप थी उसमें फाउंडर एंड CEO ऑफ अलनाफे मोहम्मद फैसल was there and उन्होंने अनाउंस किया था कि एक चैलेंज मिलेगा आप लोगों को
और जो जो इस चैलेंज को कंप्लीट करेगा उसको बेसिकली उनको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा एंड देन उनको अल्नाफिक और अल्नाफिक ग्रुप में आपको इंटर्नशिप एज अ डेवलपर और डेट विल बी लीडिंग टू अ परमानेंट जॉब एज वेल राइट. तो आपको वो ऑफर की जाएगी आफ्टर शॉर्ट इंटरव्यू, टेक्निकल इंटरव्यू होगा वो. तो वो चैलेंज हमने कल भी डिस्कस किया था, उसका जो सेकेंड पार्ट है वो हम आज डिस्कस करेंगे और फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में हम लोग उसके ऊपर शॉर्टलिस्ट करके इंटरव्यूज करना स्टार्ट कर देंगे. ठीक है, परफेक्ट. सो हम लोगों ने जो पूरी बैकएंड टेक्नोलॉजीज यूज करी, हमने यूज करी कल जेंगो. जेंगो को हमने यूज क्यों किया, क्योंकि जेंगो इज अ बिग प्लेयर इन द मार्केट राइट नाउ. क्योंकि अगर हम देखें कि इफ यू आर बेसिकली यूजिंग यूट्यूब, तो YouTube के बैकएंड पे हमारी जेंगो चल रही है. हम Instagram यूज़ करते हैं तो Instagram के बैकएंड पे जेंगो चल रही है. Spotify, Bitbucket और Pinterest और भी बहुत सारी बिग जायंट्स हैं जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स की उनकी वैल्यूएशन है और वो अपनी बैकएंड पे बेसिकली जेंगो यूज़ करते हैं. सो जेंगो इज़ अ हॉट टॉपिक इन द इंडस्ट्री, इन द बैकएंड इंडस्ट्री, इन बैकएंड इंडस्ट्री सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट. तो फिर हमने डिस्कस किया था हमें वेब डेवलपमेंट और साइबर सिक्योरिटी को किस तरह से हम लोग ब्लेंड बना के हम लोग उसको, मतलब क्यों इंपॉर्टेंट है डेवलपर्स के लिए कि वो एक साइबर सिक्योरिटी की फील्ड को एक्सप्लोर करें. तो हमने बताया था कि इसमें कि एज अ डेवलपर आपको, एज अ फुल स्टैक डेवलपर आपको फ्रंट एंड की टेक्नोलॉजीज का पता है, आपको बैक एंड की टेक्नोलॉजीज का पता है, यू नो हाउ टू कनेक्ट दैट फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी विद द बैक एंड टेक्नोलॉजी रेसिपीज, and you know how to deploy the web application that you have just built on the cloud technologies. So aapko ye completely cheeze sari cheeze pata hai, sahi hai. To aap ek ban jate ho full stack developer, ek package mana jata hai, sahi hai, ek asset hota hai normally startups mein, international startups mein full stack developers ko ek package aur ek asset ki tarah se dekha jata hai ki yaar hum logo ko puri team bithane ki jagah sirf ek full stack developer bitha do to kaam ho jayega. theek hai, to अच्छा फुल स्टैक डेवलपर आप बन गए, उसके बाद क्या चीज़ है, मतलब आपकी लर्निंग तो नहीं रुकेगी, आपकी लर्निंग, आपके नेक्स्ट फेज जो होता है वो होता है साइबर सिक्योरिटी पढ़ेंगे. आप वेब एप्लीकेशन जो बना रहे हैं उसकी, उसमें लूप होल्स के हैं, क्योंकि फॉर एग्जांपल पेपाल है, अगर पेपाल का कोई बग निकालता है ठीक है, तो उसकी बग बाउंड्रीज स्टार्ट ही $2,000 से हो रही होती हैं. तो बेसिकली ऑर्गेनाइजेशन पैसे लूज करती हैं, सही है, वो रेवेन्यू लूज करती हैं बग बाउंड्रीज के थ्रू. तो वो कभी नहीं चाहेंगे कि हमारे डेवलपर्स, और बग्स होते क्या हैं, बग्स बेसिकली डेवलपर्स की मिस्टेक्स, फंक्शन टेस्टर्स उसको पॉइंट आउट करें तो वो उसको बग कहा जाता है और उसको फिर रिजॉल्व किया जाता है. अगर फुल स्टैक डेवलपर्स को पेनिट्रेशन टेस्टिंग आ जाए, उसको स्कैनिंग आती हो, उसको प्रिवेंशन पता हो, उसको OWASP.10 कंट्रोल्स पता हो, सिक्योरिटी कंट्रोल्स पता हो, तो वो इतना लाइकली नहीं होगा कि उसकी वेब एप्लीकेशन जो बनाए वो वल्नरेबल हो, सही है, उसमें कोई SQL injections और क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग और CSRF tokens की कमी हो कहीं पे, ये OWASP के top 10 controls के कोई अटैक्स हो सकते हैं, ये वो प्रिवेंट कर देगा इसमें. ठीक है, और बिफोर हिज साइट गोज ऑन द प्रोडक्शन सर्वर, तो वो ऑलरेडी वो उसकी टेस्टिंग कर चुका होगा और सारे बग्स वो कर चुका होगा, ताकि पेनिट्रेशन टेस्टिंग और बग बाउंड्रीज में ऑर्गेनाइजेशन को पैसे लूज करने की जरूरत ना पड़े. ठीक है, जैसे रिसेंटली अभी हबीब यूनिवर्सिटी की वेबसाइट जो है कॉम्प्रोमाइज हो गई थी, आपको अगर बताओ तो वो भी हमने कल डिस्कस किया था कि हबीब यूनिवर्सिटी की वेबसाइट अगर उसमें प्रॉपर सिक्योरिटी कंट्रोल्स होते तो किस तरह से हम लोग उसको प्रिवेंट कर सकते थे बेसिकली, क्योंकि वो जो हुआ था वो SQL इंजेक्शन था, और वो भी हम डिस्कस करेंगे SQL इंजेक्शन क्या होते हैं, ये भी सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे हम. एक्टिव स्कैनिंग मैं सोच रहा हूँ कि आज वेब स्पीड ऑन करके दिखा देंगे, स्कैन किस तरह होता है, सिंपल का स्कैन दिखा देंगे. वेब स्पीड बेसिकली वेब एप्लीकेशन की वर्नेबिलिटीज की स्कैनिंग का टूल है जो कि एक इंडस्ट्री स्टैंडर्ड में जाता है. और देखेंगे आज, चलें आज वो भी देख लेंगे इंशाल्लाह. ठीक है, अच्छा नेक्स्ट इज हम GCP पे वेब एप्लीकेशन डिप्लाई करने जा रहे हैं. हम पहले तो ये देख लेते हैं हमारी वेब एप्लीकेशन दिखती कैसी थी जो हमने कल बनाई थी. ठीक है, ओके, मैं पहले अपना एनवायरनमेंट सेट कर लूं, सॉरी.
ठीक है, तो कल की हमारी वेब एप्लीकेशन इस तरह से दिखती है, जो हम डिजाइन की कि हम लोगों ने फ्लाइट अवेलेबिलिटी सिस्टम बनाया था, हमने बुक सिस्टम बनाया था, हमने कॉन्टैक्ट का फॉर्म डिस्कस किया था कि किस तरह से हमने लॉजिक किस तरह लिखा था पैकेट सर्वर पे, अगर हम लोग इसको कोड एडिटर में खोल दें साथ साथ तो ईजी हो जाएगा। अच्छा, मैंने वर्चुअल एनवायरनमेंट नहीं बनाया था तो मैं वो जरा ऑन कर लेता हूँ। ये हमारी सेटिंग्स की फाइल थी जिसमें हमने अभी तक हमने जितनी कॉन्फ़िगरेशन करी वो यहाँ डिस्कस की थी। कल कल की रिकॉर्डिंग आएगा इस IEEE NCS आपको प्रोवाइड कर देगी, जो प्रेजेंट नहीं थे कल उनको शायद थोड़ी सी प्रॉब्लम हो कि फाइल स्ट्रक्चर और जो जेंगो से सिमिलर नहीं है ऑलरेडी, उनको थोड़ी सी शायद प्रॉब्लम हो आज समझने में चीज़ें, लेकिन क्लाउड साइट आप समझ सकते हैं चीज़ें। ठीक है, तो GCP जो कि आज हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है कि GCP पे डिप्लाई करनी है वेब एप्लीकेशन। ठीक है, अच्छा, हमने ये वेब एप्लीकेशन जो थी अभी हमारी लोकल उस पर चल रही है, हमें ये एप्लीकेशन हमें गूगल क्लाउड पे डिप्लॉय करनी है। अच्छा, गूगल क्लाउड पे अगर हम जेंगो एप्लीकेशन डिप्लॉय करने की बात करें तो वी गॉट टू चॉइसेस, सही है? तो अच्छा, पहले तो मैं बता दूँ जिसको कोई आइडिया नहीं है वेब होस्टिंग का, जिसको नहीं है, तो फॉर एग्जाम्पल आपका कंप्यूटर मेरा लोकल होस्ट चला रहा है, ठीक है, यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो मेरे पास लोकल होस्ट है, बट मेरी 8000 पोर्ट पे मेरा ये जेंगो का सर्वर चल रहा है जो मेरी वेब एप्लीकेशन होस्ट करा रहा है। ऑलराइट, अब मेरे पास मुझे करानी है ये वेब एप्लीकेशन सबको एक्सेसिबल, दुनिया भर में मैं चाहता हूँ कि सबको एक्सेसिबल हो, जो भी चाहे वो देख सकता है। मैं क्या करता हूँ कि एक क्लाउड से बोलता हूँ कि यार एक क्लाउड में बेसिकली मेरा सर्वर होस्ट कर दो, सही है, और वो यही कर रहा हो कि वो मेरी वेब एप्लीकेशन चला रहा हो, सिंपल एज दैट, कुछ ना करे, बस वो अपनी डेटाबेस पीछे मैनेज करे और वेब एप्लीकेशन मैनेज करे और मुझे वहाँ पे अपना सर्वर दे दे, मुझे अपना कंप्यूटर का सर्वर यूज ना करना पड़े, सिंपल। तो इसमें दो टेक्नोलॉजीज हमें GCP प्रोवाइड कर रहे हैं जेंगो के लिए, एक टेक्नोलॉजी है ऐप इंजन, सही है, दूसरी है क्विड इंजन। अच्छा, ऐप इंजन और कंप्यूटर इंजन दोनों एक ही चीज करते हैं, दोनों हमें वर्चुअल मशीन देते हैं, वर्चुअल मशीन इन द सेंस के हमारे पास जो हमारी मशीन है इसी तरह किसी और सी मैंने लिनक्स सिस्टम बना ली तो क्लाउड को बना ली तो वो वर्चुअल मशीन हो जाएगी, क्योंकि तो मेरे पास उसका फिजिकली एक्सेस नहीं है लेकिन मेरे पास वर्चुअली एक्सेस है उसका, तो उसका वर्चुअल मशीन। जैसे आप कोई अगर वर्चुअल बॉक्स हो पे अगर आप कोई लिनक्स या फिर कोई चीज़ चलाते हैं तो आपको पता होगा कि VM क्या होता है, तो हमारे पास दोनों में VM तो मिलते हैं हमें, ठीक है, लेकिन ऐप इंजन जो होता है उसको हम कहते हैं कि गूगल मैनेज VM, ठीक है, गूगल क्लाउड खुद मैनेज करता है और वो बोलता है आप इंफ्रास्ट्रक्चर और अपने VM की मैनेजमेंट पे हम पे छोड़ दो, ठीक है, और आप अपने कोड पे फोकस करो, अपनी एप्लीकेशन के ऊपर फोकस करो, बाकी काम हम कर लेते हैं। ठीक है, इसके प्रोज भी हैं और इसके कॉन्स भी हैं, वो हम डिस्कस करते हैं। और दूसरी साइड पे कंप्यूटर इंजन ये बोलता है कि आप मुझसे पूरा का पूरा जैसा आप चाहते हो VM ले लो और कंप्लीटली उसको आप खुद कस्टमाइज करो, आपको फायरवॉल रूल्स लगाने हैं, आपको SSS सिक्योरिटी चाहिए, तो सारी चीजें जितनी भी चीजें हैं वो आप खुद मैनेज करो और आप सिंपल मुझसे VM ले लो। तो और अगर हम इनके प्रोस एंड कॉन्स बताएं तो ऐप इंजन में सबसे बड़ा प्रोस क्या है कि एक तो ये स्केलेबल बहुत अच्छा है, सही है, स्केलेबल, उसके बाद कि फॉर एग्जांपल आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक ज्यादा आता है, ठीक है, एकदम से एबनॉर्मल ट्रैफिक आने लगता है, तो वेब ऐप इंजन क्योंकि गूगल मैनेज है तो ये स्केलेबल ऑटोमेटिकली इंस्टेंसेस अपने बढ़ाते जाता है, अपनी रिसोर्सेज एक्सीड करते जाते हैं, ठीक है, ताकि हमारी वेब एप्लीकेशन इंटैक्ट रहे, सेफ रहे, तो डाउन ना, सर्वर डाउन टाइम ना है, ठीक है। और इसका एक और ये फायदा है ऐप इंजन का कि हमें इसकी सिक्योरिटी मैनेज नहीं करनी पड़ती, हमें इसका SSH कनेक्शन की हमें मैनेज करनी पड़ती, हमें VM का VM पे जितनी भी सिक्योरिटीज हमें लगानी पड़ेंगी, हमें फायरवॉल रूल्स लगाने पड़ते हैं स्पेसिफिक टू VM, तो हमें नहीं करने पड़ते, वो सारा काम हमारे लिए गूगल क्लाउड कर देता है। ऑन द अदर साइड हमारे पास कंप्यूटर इंजन है, कंप्यूटर इंजन हमें बोलता है कि सब चीज़ें खुद करो, सही है, तो कंप्यूटर इंजन का क्या फ़ायदा है, कंप्यूटर इंजन का फायदा है सबसे बड़ा तो कि कंप्यूटर इंजन मतलब लेस कॉस्टली है, सही है,
इसकी जो कॉस्ट है इसमें मतलब एक्सपोनेंशियल डिफरेंस है प्रॉपर। अगर वो ऐप इंजन आपका $100 का कॉस्ट कर रहा है तो ये मेरे ख्याल से 20-25 पे भी आपका चले जाएगा, ठीक है, तो वो काम हो जाएगा। तो ये कम रिसोर्सेज यूज करता है, आप जितना बताते हो वो यूज करते हैं। ऐप इंजन गूगल क्लाउड का मैनेज करते हैं, गूगल मैनेज करता है, तो प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस है, तो वो थोड़ा एक्सपेंसिव पड़ जाता है। ऐप इंजन का कौन क्या है, उसके नुकसान क्या है? ऐप इंजन के नुकसान एक सबसे बड़ा यह है कि ऐप इंजन हमें हमें इतनी लिबर्टी नहीं देता, हमें इतनी फ्रीडम नहीं देता कि हम उसको इन डेप्थ जाके उसको कस्टमाइज कर सकें। फॉर एग्जाम्पल, मुझे SSH कनेक्शन चाहिए, मुझे अपने VM में कोई चीज़ इंस्टॉल करनी है, उसमें कोई टास्क रन करवाना है पीछे अपने VM के अंदर, अपनी वर्चुअल मशीन के अंदर, तो मुझे ऐप इंजन ये फ्रीडम नहीं देता। जबकि कंप्यूटर इंजन पे मुझे वो प्रॉपर SSH कनेक्शन देता है, ठीक है, और वो बोलता है कि आपको जो चाहिए आप वो करो। तो वो जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो हम लोग ऐप इंजन यूज़ कर रहे हैं जो कि गूगल क्लाउड मैनेज होगा, क्योंकि हम लोग चाह रहे हैं कि यार हम लोग अपने कोड और एप्लीकेशन पे ज़्यादा फोकस रहे इंस्टेड ऑफ बेसिकली नेटवर्किंग साइड ऑफ द एप्लीकेशन। देखें हम कि हम लोग किस तरह से वेब एप्लीकेशन को उसमें, क्योंकि फिर अगर वो है आपको अगर कंप्यूटर इंजन पे जाएंगे तो फिर अच्छी खासी लिनक्स की नॉलेज होनी चाहिए, उसके फाइल स्ट्रक्चर पता होने चाहिए, उसकी वेब सर्वर किस तरह चलते हैं लिनक्स पे वो पता होने चाहिए। तो उस पर मेरे ख्याल से एक अलग ही प्रॉपर 4-5 hours की टॉक हो सकते हैं अगर उसको सही से समझना है, ठीक है। तो हम लोग आज बात करेंगे ऐप इंजन के ऊपर, और सही है, फिर उसके बाद बात करेंगे सिक्योरिटी बेस्ट प्रैक्टिसेस, ये हम बाद में बात करते हैं, पहले हम लोग कर लेते हैं कि डिप्लॉय कैसे करते हैं वेब एप्लीकेशन, ठीक है। तो मैं स्टॉप कर रहा हूँ एक सेकंड के लिए। तो हम लोगों ने सबसे पहले क्या किया यार कि gcp console.cloud.google.com पे हमने अकाउंट बनाया। अकाउंट क्या आपकी जीमेल की आईडी से ऑटोमेटिकली आपका अकाउंट ओपन हो जाता है, ठीक है, और सिंपली जाके हमने यहाँ पे क्लिक किया एंड देन हमने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट कर लिया। प्रोजेक्ट स्टार्ट कर लिया तो हमारे पास इस प्रोजेक्ट पे ये मैंने स्पेसिफिकली IEEE के वर्कशॉप के लिए बनवाया, तो हमारे पास अभी यहाँ पे ना कोई API ऑन है और कोई भी बेसिकली चीज़ ऑन नहीं है, ठीक है। तो अच्छा, मैं एक डॉक्यूमेंट फॉलो करूंगा आज की मीटिंग के लिए, तो वो डॉक्यूमेंट है यहाँ पे, हमें मिल जाएगा, इसकी लिंक मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा ऐप इंजन की, ठीक। हम इस गूगल क्लाउड के डॉक्यूमेंट को फॉलो करते हुए अपनी वेब एप्लीकेशन को होस्ट करेंगे आज के दिन। तो अगर हम लोग बात करें, हमें ऐप इंजन पे अपनी वेबसाइट होस्ट करवानी है, और उसका जो सबसे पहला जो पार्ट है वो ये होगा कि आप अपना अकाउंट बनाएंगे ऑब्वियसली, ठीक है, और इसकी बिलिंग ऑन करेंगे। अच्छा, जो लोग बिलिंग ऑन मतलब अपना क्योंकि GCP हमें $300 फ्री देता है इनिशियल, तो $300 आपके ऑलमोस्ट 2-3 ऐप्स पर मंथ आराम से चला सकते हैं। तो अपना क्रेडिट कार्ड डालना होता है वो आप डाल सकते हैं, और उसमें कार्ड कटता नहीं आप कैंसिल कर सकते हैं बिफोर कि आपकी जो फ्री क्रेडिट है वो ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो हम लोगों ने अकाउंट बना लिया GCP पे, हमने console.cloud.google.com पे गए, हमने अकाउंट बनाया, हमने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया। अब हमने कुछ APIs ऑन करवानी है, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि यार हमारा कंप्यूटर जो है वो हमारा जो वर्चुअल मशीन से बनेगी हमारी क्लाउड पे उससे कनेक्ट कर सकें। तो सबसे पहली जो API होगी वो हमारी होगी क्लाउड SQL एडमिन API। तो मैं यहाँ पे अगर मैं चले जाऊँ APIs में, और क्लाउड SQL एडमिन API बाय डिफॉल्ट आपके पास जब भी अकाउंट बनाएंगे तो ये इनेबल नहीं होगा, इनेबल्ड है क्योंकि मैं यूज करता हूँ इसको, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पे इनेबल पे क्लिक करना होगा एंड देन यू जस्ट गॉट अ वेट फॉर 2-3 मिनट्स और ये इनेबल हो जाएगा।
सिंपल रहता है। हम नेक्स्ट फेज देखते हैं इसमें क्या है। हमारे पास इनिशियलाइज गूगल क्लाउड बेसिकली सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट है। हमारे पास अगर हम चाहते हैं कि जीसीपी पे ही सारा काम करें हम लोग, अपना जितनी भी चीज़ें हैं, अपना जो शेल है, हम जितनी कमांड्स रन करेंगे, हम चाहते हैं कि सारा काम जीसीपी पे हो, तो हम लोग यहाँ से कर सकते हैं कि इसमें हम एक्टिवेट क्लाउड शेल पे गए, ठीक है, हमने क्लाउड शेल एक्टिवेट कर लिया एंड देन यहाँ पे कंटिन्यू करके और सिंपली यहाँ पे सारी चीज़ें हमने रन करी और सारा काम क्लाउड पर है। मैं ऐसा नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि मैं अपने कंप्यूटर पर जिस तरह अपने टर्मिनल पर चीज़ें कोड कर रहा था उसी तरह सारी चीज़ें करता रहूँ और सारी चेंजेस जो है मेरी क्लाउड पे जाते रहे ऑटोमेटिकली। तो उसके लिए मुझे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट दी जाती है गूगल क्लाउड की तरफ से, जो कि आप इजी इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं इसको ओपन कर दूं। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट दी जाती है जो कि आप इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं ये क्लाउड लिंक शेयर कर दूंगा, जो इस पर क्लिक करके देन आपको एक फाइल मिलेगी, वो आपको सिंपल इंस्टॉल करके उसकी एग्जीक्यूटेबल बनाना है उसको और डेट वॉन्ट बी अ प्रॉब्लम फॉर यू। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको चीज़ें पता चल जाएंगी। तो सबसे पहले हम लोग अपने जो अकाउंट है उसको मैं ऑथेंटिकेट कर लेता हूँ। ऑथेंटिकेट करूँगा तो इसके लिए कमांड है जी क्लाउड ऑट एप्लीकेशन डिफॉल्ट टोकन, तो मुझसे भी पूछेगा, ऑथेंटिकेशन विंडो दिखाएगा मुझे और भी मेरे पास जो अकाउंट्स हैं, मैं उसको लॉगिन कर लूँगा तो इस पर किसी को भी क्लिक करूँगा तो उससे मेरे पास लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। मेरे पास ये ऑलरेडी लॉगिन है तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं थी, ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैंने किया। तो बेसिकली मैं एप्लीकेशन मैं अपने क्लाउड में आईडी को ऑलरेडी ऑथेंटिकेट कर चुका हूँ तो मुझे उस पर क्लिक करने की जरूरत नहीं पड़ी। अगर मुझे करनी होती तो मैं सिंपल उस पर क्लिक करता और मुझे वो रिक्वेस्ट करता चीज़ों को और मैं ओके कर देता उसको, नथिंग एल्स, ठीक है। अब इस क्लाउड ये जो हमारा ट्यूटोरियल है जीसीपी का, इसमें हमें ये बता रहा है कि एक वेब एप्लीकेशन गिटहब पे रिप्लाई करिए, लेकिन हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। हमने तो खुद अपनी स्क्रैच से वेब एप्लीकेशन डिज़ाइन की थी एंड देन उसको हम लोगों ने होस्ट करवाना है, तो हमारे पास वेब एप्लीकेशन है, हमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है कि हम लोग क्लोन करें इनके अकाउंट पे जाके और चीज़ें अपने पास सेव करें, ठीक है। क्लाउड सीक्वल प्रॉक्सी, क्लाउड सीक्वल प्रॉक्सी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक और कॉन्सेप्ट है जो कि समझना पड़ेगा कि देखिए डेटा बेसिस क्या होती है। मैंने आपको बताया था लास्ट, तो डेटा बेसिस में हमारे पास अभी जो है, अगर मैं अपने कोड में जाऊँ तो मुझे डेटा बेस मिलती है सीक्वल लाइट, ठीक है। मैं क्लाउड में सीक्वल लाइट का यूज़ नहीं करूँगा, मैं रिलेशनल डेटाबेस यूज़ करूँगा, माई सीक्वल, पोस्टग्रेस या फिर सीक्वल सर्वर यूज़ करूँगा। तो इसमें मुझे जो चीज़ चाहिए तो वो मेरी जो डेटाबेस होती है जीसीपी पे वो होती है हमेशा होस्टेड क्लाउड सीक्वल। क्लाउड सीक्वल कुछ भी नहीं है, गूगल मैनेज डेटाबेस है, ठीक है। अगर मैं किसको वहाँ पे उसको एक्सेस कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे क्लाउड सीक्वल पे जाएंगे, सीक्वल फिर हम लोग यहाँ पे सिंपल एक इंस्टेंस बना लेंगे। मुझे पोस्टग्रेस पर्सनली ज्यादा पसंद आती है क्योंकि इसकी रीड एंड राइट स्पीड ज्यादा है, तो मैं इसको पोस्टग्रेस अच्छा रख लूंगा। यहाँ पे आप कोई सी भी रिलेशनल डेटाबेस यूज कर सकते थे। ओके, कंप्यूटर इंजन एपीआई फर्स्ट API में ये बंद है तो मैं इसको जरा ऑन कर देता हूँ। मैंने इसको इनेबल कर लिया, विल टेक सम सेकंड।
अच्छा इस दौरान किसी को भी कोई इश्यूज हो कोई कॉन्सर्न तो वो अपने चैट बॉक्स पे वो चीजें लिखते रहे, तो एंड में हम लोग क्यू एंड ए फ्लोर ओपन करेंगे, देन आई विल आंसर टू वन बाय वन टू ऑल ऑफ यू. क्लाउड सीक्यूएल प्रॉक्सी क्या होता है जब तक मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं. क्लाउड सीक्यूएल प्रॉक्सी इज नथिंग बट अ प्रॉक्सी के जो कि मेरा गूगल होस्टेड डेटाबेस को मेरे अपने पर्सनल पीसी से कनेक्ट करे. ठीक है, मैं चाहता हूं कि मैं मुझे लोकली सारा डेटाबेस जो है मैं चाहता हूं कि वो सारा जो गूगल क्लाउड पर होस्ट हो रहा है वो उसको कॉन्फिगर करूँ मैं अपने पीसी से, सब कमांड्स मैं पीसी पे चलाऊँ. तो मुझे सिंपली उसकी एक प्रॉक्सी डाउनलोड करनी पड़ती है जो कि ठीक है ये इनेबल हो चुकी है. सो रिफ्रेश कर देता हूँ. ठीक है इंस्टेंस आईडी, इंस्टेंस आईडी का नाम रख लेता हूँ डेटाबेस इंस्टेंस. पासवर्ड रख लेते हैं, पासवर्ड रख रहा हूँ पासवर्ड 321. ठीक है पासवर्ड 321 अगर मैं इसको डिस्क्लोज कर दूँ आपके सामने पासवर्ड 321. और एक जगह इसका ज़रा नोट बना लेते हैं ताकि याद रहे हमें सारी चीज़ें गूगल डॉक्स और गूगल डॉट. तो मेरा इंस्टेंस का पासवर्ड है पास है डेटाबेस इंस्टेंस पासवर्ड है इसका. ठीक है मुझे कौन से रीजन में अपना इंस्टेंस डेटाबेस होस्ट करवानी है. मेरे पास डिफरेंट कैटेगरीज है तो मैं चाहता हूँ कि मैं यूएस सेंट्रल लॉ हुआ बिकॉज दिस इज द चीपेस्ट वन. तो यहाँ पे होस्ट कराऊँ और सिंपली इंस्टेंस को क्रिएट कर. तो मेरे पास गूगल क्लाउड की एक सीक्वल इंस्टेंस रेडी हो जाएगी जिसमें मैं अपनी डेटाबेसेस होस्ट करवा सकता हूँ. मैं अपने उस डेटाबेसेस में यूजर्स बना सकता हूँ, उसको कनेक्ट कर सकता हूँ अपने लोकल एप्लीकेशन से या फिर अपने प्रोडक्शन से. सारा डेटा मेरी इस इंस्टेंस के डेटाबेसेस में होस्ट होगा. अब ठीक है इसको दिस विल टेक अ मिनट टू बेसिकली सेट द इंस्टेंस. तो हम इसका वेट नहीं करते, हम आगे चलते हैं. थोड़ा सा हमने डिस्कस किया कि क्लाउड प्रॉक्सी क्या होती है, कि हमारे क्लाउड सीक्वल जो इंस्टेंस है हमें उसको कनेक्ट करना है कॉन्फिगर करने के लिए अपने पीसी से, तो हमें क्लाउड सीक्वल की प्रॉक्सी यूज करनी पड़ती है. मेरे पास ऑलरेडी सेटअप है, आपको सिर्फ ये कमांड्स रन करनी है सिंपली यहाँ अपने टर्मिनल पे और इसके लिए सही है. तो ये डाउनलोड करना स्टार्ट करेगा एंड देन आपको उसको एक्सेल बना और जस्ट लीव इट देयर. उसके बाद आपको कुछ काम नहीं करना, इसका आपके पास सेट हो जाएगा जी क्लाउड. ऑलराइट ऑलराइट तो क्लाउड सीक्वल फॉर माय सीक्वल सही. मैं अगर सीक्वल मेरी इंस्टेंस रेडी हो जाए तो अगर मैं अभी डिसाइड करूंगा कि क्लाउड सीक्वल मैं अगर लिखूं जी क्लाउड सीक्वल इंस्टेंसेस डिस्क्राइब और इंस्टेंस का नेम है मेरा डेटाबेस इंस्टेंस. सीक्वल की स्पेलिंग आ जाता है ठीक है. मेरे पास यहाँ पे दिखा तो नहीं रहा ये सेट हुआ हुआ, अभी इसको टाइम लग रहा है लेकिन ये बैक पे सेट हो चुका है क्योंकि मुझे ये दिखा रहा है कि मेरा इंस्टेंस रेडी है और उसका कनेक्शन नेम ये है. मैं अपना कनेक्शन नेम जो इंस्टेंस है उसको ज़रा सेव कर देता हूँ. मैं आपको बता दूँ क्यों कर रहा हूँ, आगे जाके काम आएगा इसका. अब इस कनेक्शन नेम से हम लोग अपने डेटाबेस को सेट करेंगे अपनी वेब एप्लीकेशन.
देख लेते हैं क्या रेडी हुई हमारी सिग्नल स्ट्रेंथ। अच्छा, जब तक ये हमारी रेडी हो रही है, जब तक हम लोग एक काम कर लेते हैं, अपने लोकल पीसी को इस इंस्टेंस के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। और वो कनेक्ट कैसे करेंगे, मैंने आपको बताया था कि जस्ट अ सेकंड, सॉरी। और जो मैंने कनेक्शन में मैं देखूं सेट हुआ नहीं, ठीक है, थोड़ा टाइम लेगा। मैं अपना कनेक्शन नेम जब तक मैं चेक करता हूं कि मैं क्लाउड सीक्वल से अपनी जो इंस्टेंस अभी मेरी तैयार हो रही है उसको कनेक्ट कर सकता हूं, और कनेक्ट करनी है क्लाउड सीक्वल प्रॉक्सी यूज करके। तो सिंपल कमांड है सुडो, सुडो मैंने अपने रूट टर्म उसको रूट एक्सेस दिया है ताकि उसको प्रॉब्लम ना हो परमिशन की। एंड देन मैंने उसको क्लाउड सीक्वल प्रॉक्सी जो मैंने डाउनलोड की थी, मतलब जो ट्यूटोरियल में डाउनलोड करने का ऑप्शन था वहाँ से हमने डाउनलोड की थी अपने लोकल प्रोजेक्ट में, और उसको कहा था कि कौन सी इंस्टेंस कनेक्ट करनी है और कौन सी पोर्ट पे यूज कनेक्ट करनी है। तो मैंने कहा कि मुझे मुझे ये वाली इंस्टेंस कनेक्ट करनी है और मेरी पोर्ट होनी चाहिए 3306। तो अभी जो है मेरी सीक्वल कनेक्शन रेडी नहीं हुई है। तो इसलिए कनेक्ट नहीं कर पा रहा है। इसका वेट करना पड़ेगा थोड़ा सा। ओके, आगे क्या है हमारे पास।
परफेक्ट. माय डेटाबेस इंस्टेंस जो है वो रेडी हो चुकी है, तो मुझे डेटाबेस में क्या करना होता है? सबसे पहले डेटाबेस खुद क्रिएट करनी पड़ेगी, और हम लोग सारी चीजें अपनी वेब एप्लीकेशन के थ्रू कंट्रोल करा सकें. उसमें चीजें अगर उसमें हमें रीड करवाना है, राइट करवाना है, इंसर्ट करवाना है, डिलीट करवाना है, अपडेट करवाना है, सब कुछ इस डेटाबेस में हम करा सकें थ्रू आर एप्लीकेशन. ठीक है, तो हम सबसे पहले एक डेटाबेस बना लेते हैं इस इंस्टेंस के अंदर, और एक सिंपल क्रिएट डेटाबेस, और इसका डेटाबेस का नाम रख लेते हैं डेटाबेस. ठीक है, डेटाबेस का नाम मैं यहाँ पे अगर सर्च कर दूँ अपने पास, डेटाबेस नेम डेटाबेस, ओके. अच्छा, मेरी डेटाबेस रेडी हो चुकी है. अब मुझे इसी डेटाबेस के लिए एक यूजर बनाना है, तो मैं यूजर्स में क्या, मैंने ऐड अकाउंट यूजर, तो मैं इसका नाम रखता हूँ कामरान. ठीक है, पासवर्ड रखता हूँ लेजेंड, पासवर्ड मेरा लेजेंड 321. ये इंस्टेंस बहुत जल्दी डिलीट हो जाएगी, तो अगर कोई टेक हुआ करने का सोच रहा है तो ना सोचे. पासवर्ड ओके, अच्छा हमारे पास क्या हो चुका है, हमारे पास डेटाबेस इंस्टेंस रेडी है, हमारे पास डेटाबेस के लिए यूजर रेडी है, हमारे पास डेटाबेस का प्रॉपर वो डेटाबेस भी रेडी है, उसका यूजर भी रेडी है, हमारे पास उसकी इंस्टेंस भी रेडी है. अब हमें इस डेटाबेस को कनेक्ट कराना है अपनी वेब एप्लीकेशन के थ्रू जो हमने जेंगो पे बनाई थी कल, और आज हम देखेंगे उसको कनेक्ट कैसे करा सकते हैं. ठीक है, बहुत सिंपल है. हम लोग तो अगर हम अपनी सेटिंग्स के प्रोजेक्ट में settings.py पे जाएं, तो हमारे पास बाय डिफॉल्ट जो सेट हुआ है वो सेट हुआ है इंजन SQL इंस्टेंस. अच्छा, SQL इंस्टेंस SQLite 3, तो मैंने जो है वो पोस्टग्रेस यूज करना है, तो मैं यूज करूंगा django.db.backend.postgresql/PyPsycOpsGen. ठीक है, और मेरा होस्ट जो है होस्ट, मेरा होस्ट हो जाएगा लोकल होस्ट, मतलब भी लोकल होस्ट के डेटा ट्रांसफर कराना है. नेम मेरा डेटाबेस का था डेटाबेस, मेरे पास उसका यूजर है कामरान जो मैंने अभी सेट किया, देन मेरे पास उसका पासवर्ड है पासवर्ड मैंने रखा था आई गेस लेजेंड 321, और मेरे पास पोर्ट जो यूज हो रही है कनेक्शन के लिए SQL प्रॉक्सी की वो यूज हो रही है 3306. ठीक है, सेटिंग्स रेडी है.
पास नहीं आएगी वो प्रॉब्लम। तो जब तक कुछ चीज़ें मेरी अपडेट हो रही हैं मेरे सिस्टम में, तो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि और क्या क्या चीज़ें होती हैं बेसिकली। तो हमने अभी तक जो किया, हमने वेब एप्लीकेशन डिज़ाइन की थी फ्रॉम द स्क्रैच, हमने जेंगो यूज़ किया, उसके बैकएंड के लिए हमने एक फ्लाइट मैनेजमेंट सिस्टम बनाया, हमने फ्लाइट बुकिंग सिस्टम बनाया जिसमें टिकट्स बुक हो सकते थे और उसमें कॉन्टैक्ट्स का फॉर्म भी था। हमने देखा कि बैकएंड एडमिन पैनल पे किस तरह से चीज़ें हम लोग डायनेमिक बना सकते हैं, उसकी एंट्रीज देख सकते हैं। और हमने आज जो डिस्कस किया, हमने डिस्कस किया कि कोई क्लाउड पे जेंगो डिप्लाई किस तरह कर सकते हैं। उसके लिए हमारे पास दो ऑप्शंस थे, एक हमारे पास था कि हम कंप्यूटर इंजन यूज़ करें और सेकंडली हमारे पास ऑप्शन था कि हम लोग ऐप इंजन यूज़ करें। तो आज जो यूज़ करें वो हम ऐप इंजन कर रहे हैं, जिसको हम ये भी कह सकते हैं प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस कहते हैं, क्योंकि ये बेसिकली गूगल मैनेज VM देता है। ठीक है, हमारे पास इतनी लिबर्टी नहीं होती, बट हमारे पास फ्रीडम ये होती है कि यार हम लोग अपनी कोड पे, अपनी एप्लीकेशन पे फोकस करें इंस्टेड ऑफ रिवॉल्विंग अराउंड नेटवर्किंग थिंग्स और जो VM की सिक्योरिटी टाइट करने के लिए, क्योंकि वो भी एक प्रॉपर एक फील्ड का एरिया है जिसपे आपको VM की सिक्योरिटीज पूरी, आपको लूप होल्स जितने हैं वो सबको कवर करना है, आपको प्रॉक्सीज उसमें लगानी है, उसमें आपको सिंपल SSH कनेक्शन हटाना है, तो ये सारी चीज़ें भी हमने फिर कंप्यूटर इंजन में होस्ट करानी पड़ती। इसलिए हम लोगों ने आज ऐप इंजन यूज़ कर रहे हैं। और ऐप इंजन के लिए हम लोगों ने एक तो ऐप इंजन एक कम्प्लीटली अलग चीज़ है और क्लाउड सीक्वल जो डेटाबेस है वो कम्प्लीटली अलग चीज़ है। तो इससे फ़ायदा क्या होता है? फ़ायदा ये होता है कि हम लोग अपने ऐप के साथ अपनी डेटाबेस नहीं रखते, कि डेटाबेस और ऐप जो है वो दोनों अलग अलग सर्वर्स पे चल रहे हैं। तो उसको कहते हैं कि बेसिकली थ्री टीयर आर्किटेक्चर हो जाता है कि आपका फ्रंट एंड अलग टेक्नोलॉजी पे सर्वर पे चल रहा है, देन आपका ऐप सर्वर अलग जगह पे चल रहा है, एंड देन आपकी डेटाबेस बिल्कुल इंटैक्ट है। सही है, तो हमारा जो फ्रंट एंड है वो सिर्फ कम्युनिकेट कर सकता है हमारे ऐप सर्वर से, और डेटाबेस जो है वो सिर्फ और सिर्फ रीड एंड राइट ऑपरेशन करवाती है ऐप सर्वर से, वो डायरेक्ट फ्रंट एंड से नहीं करवाती। तो इस तरह से हमारा क्लाइंट साइड और डेटाबेस का डायरेक्ट कभी कनेक्शन बनता नहीं है। ठीक है, ठीक है। अच्छा, हम लोगों ने क्या कर लिया अब तक? हम लोगों ने अपना डेटाबेस सेट कर ली थी। ठीक है, डेटाबेस की सारी चीज़ें जो थी वो हमने सेट कर ली थी। और दूसरा हमने ये किया था कि हम लोगों ने अपने डेटा SQL इंस्टेंस जो हमने वो होस्ट करके उसके अंदर डेटाबेस बनाई और देन उसको हमने वेब एप्लीकेशन से कनेक्ट कर लिया। अब हमने वेब एप्लीकेशन कनेक्ट कर लिया तो हम लोगों को जो नेक्स्ट फेज होगा, हमारा डेटाबेस रेडी है, हमें वेब एप्लीकेशन स्टोर करवानी है। राइट, तो वेब एप्लीकेशन जो होगी वो हमारी ऐप इंजन पे होगी। तो ऐप इंजन को बनाने के लिए, अगर मैं इसको एक सेकेंड
सिंपल एक कमांड है जो कि हम लोग चलाते हैं, लेकिन चलाने से पहले हमें एक चीज़ का ख्याल रखना है कि जो लोकल जो हम चेंजेस कर रहे हैं जिस टाइम पे, तो वो तो हमें लोकल उस पर रखनी पड़ेगी और पोर्ट 3306 बताना पड़ेगा जो हम कनेक्शन बना रहे थे क्लाउड सीक्वल से। लेकिन जब हमारी चेंजेस खत्म हो जाए और हम चाह रहे हैं कि अब हमारा कोड प्रोडक्शन साइड पे चले जाए, हमारा कोड चले जाए ऐप इंजन से और ऐप इंजन डेटाबेस से कनेक्ट करे, तो ऐप इंजन लोकल उस यूज़ नहीं करेगा। ऐप इंजन क्या यूज़ करेगा, जो हमने डेटाबेस की कनेक्शन नेम ढूंढा था और वो कनेक्शन नेम था इसमें पहले मैं लिख लूँ क्लाउड सीक्वल और इसके बाद मेरा कनेक्शन है और पोर्ट मैं कमेंट आउट कर देता हूँ क्योंकि पोर्ट यूज नहीं करता वो। परफेक्ट। अच्छा फिर सिंपल कमांड है जी क्लाउड ऐप डिप्लॉय पूछ रहा है कि आपको कौन से रीजन में अपना सर्वर होस्ट करवाना है। मुझे सेंट्रल में, तो मैं क्लिक कर देता हूँ 15। ठीक है, तो अब मेरी जो क्लाउड सीक्वल है वो मेरा जो प्रॉक्सी है बेसिकली वो मेरी कनेक्ट करवा रही है, मेरा ऐप इंजन के एप्लीकेशन में प्रोजेक्ट बना रही है। तो मुझसे पूछ रही है अब मैं प्रोजेक्ट, ये सारी चीज़ें होंगी, मेरी टारगेट URL जो होगी वो ये होगी और मेरी सर्विस ID ये है और इस प्रोजेक्ट को जो फार्म हाउस 2 का जो प्रोजेक्ट है IEEE वर्कशॉप का, वो पूछ रही है कि मैं करवा दूं कनेक्ट। तो मैं कहता हूं यस। ठीक है, अब ये बेसिकली जो डिप्लॉयमेंट हो जाएगी, इसके बाद तो हमारे पास अवेलेबल होगी सारी लिंक्स जो हमारी वेबसाइट थी, तो वहां पे हमारे पास अवेलेबल होगी इस लिंक पे टारगेट URL पे। अभी तो यहाँ पे कुछ नहीं आएगी, मैं डिप्लॉय करने नहीं दिया मैंने, ठीक है, क्योंकि दिस विल टेक सम टाइम, मतलब आधा घंटा लग जाएगा डिप्लॉय होने में। कुछ फाइल्स हैं स्टैटिक फाइल्स पे रेसेट करवाने पड़ेंगे, तो वो 4,000 to 5,000 फाइल्स होती हैं जो कि डिप्लॉय कराने में हाफ एंड 45 आवर्स लगेंगे। अगर आप सेम प्रोसेस अपने पास करेंगे तो आपके पास इस URL पे जो टारगेट URL है, तो हमारे पास ये इस पे आपकी वेबसाइट रेडी हो जाएगी और इस पे होस्ट हो जाएगी। ठीक है, अच्छा हम लोग देख लेते हैं कि हमारे पास ऐप इंजन पे चीज़ें आ गई। ऐप इंजन खोल लेते हैं। तो हमारे पास ऐप इंजन क्या क्या चीज़ें दिखाता है मैं आपको ये बता देता हूँ। ठीक है, ये हमारी वेबसाइट की डिप्लॉयमेंट जो है ना वो कंप्लीट हो चुकी है कि हम लोगों ने डेटाबेस सेट करी एंड देन उसको डिप्लॉय कर दिया। और एक तो चीज़ें थी जो कि अगर मैं कंप्लीटली डिप्लॉय कर सकता, अगर हमारे पास 6 बजे तक बैठे होते आज, तो हो सकता है मैं कंप्लीट डिप्लॉय करके दिखा देता आपको सारी फाइल्स डिप्लॉय करके और रन करके, लेकिन बिकॉज वी आर शॉर्ट ऑफ टाइम और हमें 2-3 टॉपिक्स और भी कवर करना है, कंप्लीट डिप्लॉय तो सारी चीज़ें तो सेट कर ली, बस वो कमांड रन करनी है और एंटर करके आपको 45 मिनट्स के लिए अपना कंप्यूटर छोड़ देना है। ठीक है, तो वो कंप्लीट डिप्लॉय हो जाएगी। अच्छा, एक कमांड है, एक्सक्यूज मी, आई एम पोस्टिंग द फीडबैक फॉर्म इन द चैट बॉक्स। एवरीवन इज रिक्वेस्टेड टू फिल इट। सबसेंट चीज हमारे पास क्या क्या चीज़ें ऐप इंजन हमें देता है, एक तो हमारे पास जब हमारी डिप्लॉय होगी कम्प्लीटली, तो यहाँ पर हमें जितनी APIs की जितनी भी चीज़ें प्रॉब्लम्स आ रही हैं, कोई चीज़ आ रही हैं, उसकी डाउन टाइम क्या है, वो हमारे पास यहाँ पे एक डैशबोर्ड की सूरत में हमें नज़र आना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, सेकेंडली हमारे पास उसके वर्जन्स आते हैं। वर्जन्स ये होते हैं कि यार के मैंने फॉर एग्जाम्पल अपनी जी क्लाउड ऐप डिप्लॉय किया, अब मेरे पास एप्लीकेशन डिप्लॉय हो गई, ठीक है, वो मेरे पास इस URL पे रेडी है। अच्छा, कल को मुझे एक मैंने नया फीचर ऐड किया, मैंने इसी एप्लीकेशन में मैंने एक और फॉर्म ऐड करा फॉर एग्जांपल किसी चीज़ का, और मैंने फिर उसको प्रोडक्शन साइट पे भेजने के लिए मैंने फिर से डिप्लाई किया अपनी सारी चेंजेस करने के बाद, माइग्रेशन कर ली मैंने, माइग्रेट कर दिया, डेटाबेस को कनेक्ट कर दिया, सब चीज़ें कर ली, उसके बाद मैंने जी क्लाउड ऐप डिप्लाई कर दी, मेरे पास प्रोडक्शन साइट पे कुछ एरर्स आ गए। अब मेरे पास प्रोडक्शन साइट पे एरर तो आए, लेकिन जब मैंने सेकंड टाइम जब डिप्लाई किया तो मैं देख सकता हूँ कि यहाँ पे मेरे पास जो वर्जन है उसके वर्जन बनना स्टार्ट हो जाएंगे। पहला वर्जन जो था वो मेरा वो है, वो
सेकंड वर्जन मेरा वहीं पे लिस्ट यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी और मेरे पास एक एक चीज़ आ रही होगी कि अगर मुझे एरर आ गया, अब मैं क्या चाहता हूँ कि मेरा सारा ट्रैफिक जो है मेरा प्रीवियस उस पर चले जाए, प्रीवियस वर्जन पे चले जाए, जो कि बिल्कुल वर्किंग मोड पे थी मेरी एप्लीकेशन, तो मैं उस पर चले जाए। तो मैं सिंपल वो पुराना यहाँ से वर्जन सेलेक्ट करूँगा और माइग्रेट ट्रैफिक करूँगा, वहाँ पे बटन होता है माइग्रेट ट्रैफिक का, वो कर दूंगा, तो मेरा सारा जो भी ट्रैफिक होगा वो वापस माइग्रेट होकर पुराने वर्जन पे चले जाएगा। क्यों? क्योंकि मेरा नया वर्जन जो था, सेकंड टाइम मैंने रिप्लाई किया तो उसमें एरर्स आ रहे थे, तो मैं नहीं चाहता कि मेरा जो ट्रैफिक है, अगर मेरी प्रोडक्शन साइड पे वेब एप्लीकेशन है तो मेरा ट्रैफिक, मैं नहीं चाहता कि मेरा ट्रैफिक जो है वो मेरी एरर्स देखे मेरे, ठीक है, वो जब अपनी वेबसाइट पे जाए मेरी तो वो एरर ना देखे, मैं नहीं चाहता, तो मैं सारा रखूंगा वहाँ पे पुराने वर्जन पे। तो इसका एक और सोल्यूशन ये है कि आप जब डिप्लाई कर रहे हो तो जी क्लाउड ऐप डिप्लाई के साथ अगर हम एक और फ्लैग लगाते हैं नो प्रोमोट का, तो नो प्रोमोट ये करता है कि आपकी जो मेन यूआरएल होती है उस पर आपको होस्ट नहीं करवाता इस वर्जन को, आपकी एक नई यूआरएल बनाता है जो कि सिर्फ इस वर्जन स्पेसिफिक होती है और ये सिर्फ आपको अवेलेबल होगी, ठीक है, उस पर डिप्लाई कर देता है। तो ये होता है कि आपने डेफ एनवायरमेंट पे अगर टेस्ट करवाना है तो आप पहले नो प्रोमोट कर लें, if everything works out fine on no promote, then you can simply remove this flag और आप gcloud app apply करेंगे और production side पर ready कर देंगे, ठीक है, okay। अच्छा, एक और चीज बड़ी important है, firewall rules। चलो ये हम बाद में discuss करते हैं थोड़ी देर में जब हम vulnerability assessments कर रहे होंगे। तो अच्छा, अब हम settings देख लेते हैं। अब मुझे मेरी जो domain थी, अगर मैंने देखा होगा आप लोगों ने कि जब हमने gcloud app apply किया तो हमारे पास domain आई थी एक appspot.com, ये गूगल मैनेज डोमेन है, ठीक है, गूगल की अपनी डोमेन है कस्टमाइज। मैं चाहता हूँ कि मेरी डोमेन हो kamranhasan.com, youtube.com, तो वो कस्टम डोमेन कहाँ से लगा सकता हूँ, वो ये सिंपली यहाँ से लगा सकता हूँ, सेटिंग्स में गए, कस्टम डोमेन्स में गए, यहाँ पे एड कस्टम डोमेन पे गए और फिर DNS सेटिंग्स करनी पड़ेंगी। मैं आपको ये अभी तो नहीं करवा सकता बट आप कर सकते हैं। सिंपल ये है कि आपको यहाँ पे अपनी डोमेन टाइप करनी है, फिर वो आपको एक TXT रिकॉर्ड दे देगा जो आपको आपके डोमेन जहाँ से, फॉर एग्जांपल आपने GoDaddy से परचेज की थी डोमेन, तो वहाँ पे एक सिंपल DNS रिकॉर्ड बना देंगे तो गूगल वेरीफाई कर लेगा कि हाँ यार ये आपकी डोमेन है, ठीक है। और फाइनली फिर अगर आपको सर्टिफिकेट्स चाहिए, SSL सर्टिफिकेट चाहिए, ये भी हम वल्नरेबिलिटी असेसमेंट के टाइम पर डिस्कस करेंगे SSL सर्टिफिकेट्स की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली यार हमारी एप्लीकेशन डिप्लॉय हो चुकी है। ओके, अगर हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड जो हमारा आज का सेकंड अगर हम देखें, ठीक है, वल्नरेबिलिटी असेसमेंट्स जो थर्ड पार्ट है और एक्टिव स्कैनिंग यूजिंग वेब सूट, हम ये देखते हैं। अच्छा, सिक्योरिटी बेस्ट प्रैक्टिसेस हम लोग वेब एप्लीकेशन तो बनाते हैं, मैंने बताया था कि आपको फुल स्टैक डेवलपर जो है वो एप्लीकेशन तो डिज़ाइन कर लेता है, सारी चीज़ें कर लेता है, लेकिन उसमें लूप होल्स बहुत छोड़ता है, जिसकी वजह से कंपनीज को बग बाउंटीज निकालनी पड़ती हैं एंड देन फिर उसकी वजह से कंपनीज का एक हाई रेवेन्यू बेसिकली देना पड़ जाता है उसको, कंपनी को बग जो हंटर्स होते हैं, एक्सप्लॉइटर्स होते हैं, पेनिट्रेशन टेस्टर्स होते हैं, उनको एथिकल हैकर्स होते हैं। तो हम लोगों को जब डिज़ाइन कर रहे होंगे तो हमें कुछ चीज़ें माइंड में रखनी पड़ेगी। सबसे पहली चीज़ है SSL सर्टिफिकेट, ठीक है। SSL सर्टिफिकेट कहाँ से कॉन्फिगर होता है, यहाँ पे जब हम अपनी डोमेन लगाते हैं तो एक तो हमें गूगल अपना मैनेज सर्टिफिकेट दे देता है ऑटोमेटिकली, अगर हम GCP पे डिप्लाई करें स्पेसिफिकली। अगर हम चाहते हैं यार कि हम GCP का सर्टिफिकेट यूज़ ना करें SSL, तो और हम अपना कस्टम लगाना चाहते हैं, तो हम सिंपल हमने फॉर एग्जांपल कहीं से लिया हुआ है किसी और डोमेन से SSL सर्टिफिकेट और हमने यहाँ पे अपलोड करके अपने डोमेन पे लगा सकते हैं। SSL सर्टिफिकेट होता क्या है? अच्छा, SSL सर्टिफिकेट बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखें, अगर मैं अपनी क्लास में बैठा हुआ और क्लास में बैठ के मुझे मैं फॉर्म फिल कर अपना, फॉर एग्जांपल मैं चाह रहा हूँ कि यूज़र नेम और पासवर्ड किसी को बताऊँ फर्स्ट सीट में, फिर कल मैंने एग्जांपल दी थी, फर्स्ट सीट में मेरा दोस्त बैठा हुआ है एसएन रिजवी, मैं चाहता हूँ कि उसको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड बताऊँ, तो मैं क्या करूँगा, मैं उसको एक बेसिकली उस पर एक लेटर लिखूँगा, एक पेन और पेपर लूँगा, उस पर अपना यूज़र नेम पासवर्ड लिखूँगा, उसको एक एनवेलप में डालूँगा और एनवेलप को अगर मैंने खुला छोड़ दिया, ठीक है, और फिर मैंने आगे वाले बंदे को बोलूं कि यार जरा हसन रिजवी को पास कर दो, तो जो रास्ते में जितने भी लोग थे उन सबको अनइंक्रिप्टेड डाटा दिख रहा था, ठीक है, जितने भी लोग थे उसने देख लिया कामरान का यूजर नेम पासवर्ड ये है, उसने आगे करा, फिर कामरान का यूजर नेम पासवर्ड ये है, फिर उसने आगे करा, फिर एंड में हसन रिजवी तक पहुंच गई बात, ठीक है। तो मेरा नुकसान क्या होगा, मैं कॉम्प्रोमाइज हो गया, मेरा डाटा कॉम्प्रोमाइज हो रहा है, सेम नेटवर्क पे जो भी लोग थे मेरे बीच में
उन सबको मेरी चीजें पता चल गई जो मैंने रिक्वेस्ट हसन रिजवी को भेजी थी, अपने दोस्त को भेजी थी। तो मैं ये नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ जो मेरा डाटा ट्रांसफर हो रहा हो सिक्योर सॉकेट लेयर के थ्रू हो रहा हो, SSL की फुल फॉर्म है सिक्योर सॉकेट लेयर। तो इंक्रिप्ट करने के लिए उसको इंक्रिप्ट करने के लिए तो SSL सर्टिफिकेट डाले आता है। इसकी सिंपल एग्जाम्पल ये है कि अगर हम लोग NED की वेबसाइट पे जाएं, NED की वेबसाइट ने SSL सर्टिफिकेट इंस्टॉल नहीं किया हुआ, ठीक है, या फिर इनका एक्सपायर हो चुका है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है नॉट सिक्योर, योर कनेक्शन टू दिस साइट इज नॉट सिक्योर। इसका मतलब क्या होता है? अच्छा, मैं NED की वेबसाइट पे तो कुछ नहीं कर सकता, लेकिन आपको एक सिंपल करके दिखा देता हूँ कि अगर मैं FIA की वेबसाइट पे जाऊँ, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की वेबसाइट पे जाऊँ जिसका कंप्लेन सेल जो है, तो अगर मैं इस पे देखूँ तो ये हाँ पे भी हमारे पास SSL सर्टिफिकेट एब्सेंट है, ठीक है, तो SSL सर्टिफिकेट एब्सेंट है। जस्ट अ मिनट, हम लोग ये कहाँ कहाँ पोस्ट कर रहे होंगे? या यूट्यूब पे जाएगा? यूट्यूब पे जाएगा, चलो कह रहे हो, ठीक है। अच्छा, सिंपल अभी कुछ मैं इस पे कोई और से अटैक तो नहीं कर सकता इस वेबसाइट पे, बट सिंपल एक SSL का एब्सेंस का नुकसान आपको बता देता हूँ कि अगर मैं यहाँ पे फॉर्म भरूँ, और अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिखूं, ईमेल एड्रेस ये सब चीज़ें, ईमेल एड्रेस लिख देता हूँ, काम ना कुछ फॉर्म, ठीक है, मैंने अपना सिटी कनेक्ट कर लेता हूँ कराची। और यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। अच्छा, इससे पहले मैं क्लिक करूँ तो अपने पास एक चीज़ सेट कर लेता हूँ जिसको एक सिंपल टूल है पैकेट कैप्चर करने के लिए, वाइट शार्क, ठीक है। ये आपको ना फिर लिनक्स में मिलेगा या फिर आप अपनी लिनक्स डिस्ट्रो या फिर कंप्यूटर पे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो वाइट शार्क क्या करता है यार, कि हमारे जो डेटा जो हमारे कंप्यूटर से डेटा जा रहा है सर्वर को, तो ये सब जा रहे होते हैं डेटा पैकेट्स के थ्रू, तो ये छोटे छोटे पैकेट्स होंगे जो कि हर रिक्वेस्ट पे जा रहे होते हैं। तो वो वाइट शार्क पर अगर मैं नेटवर्क एनालाइजर ऑन कर दूं और उसको, तो ये क्या काम करता है, जितने भी पैकेट्स मेरे पीछे निकल रहे हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें कैप्चर कर रहा होता है। तो और कैप्चर कर रहा होता है, इसका मतलब है सिर्फ मेरे पीसी से नहीं, जितने भी पैकेट्स मेरे नेटवर्क से कनेक्टेड है, मेरे वाईफाई से कनेक्टेड है। फॉर एग्जांपल, मैं NET का स्मार्ट यूनिवर्सिटी कनेक्ट किया हुआ, तो उस पर 1000 स्टूडेंट्स एटलीस्ट कनेक्टेड होते हैं एट अ टाइम। तो 1000 स्टूडेंट्स का जितने भी लोग कनेक्टेड है वो आपके पास इसमें सेटिंग कर लें कि नेटवर्क फुल नेटवर्क की, अभी तो मैंने सिर्फ अपने पीसी की करी हुई है, तो अब मेरे पीसी से जितने भी ट्रैफिक डाटा पैकेट्स ट्रांसफर होंगे वो सारे मेरे पास यहाँ आते हैं, ठीक है। तो मैं सिंपल ये करूँगा कि अपना मेरा जो वाईफाई जो अडेप्टर है वो WLO1 है, तो मैंने सिंपल यहाँ पे स्टार्ट पैकेट्स कैप्चरिंग करता हूँ, ठीक है, और फिल्टर कर लेता हूँ HTTP। अच्छा, HTTP और HTTPS का ये डिफरेंस होता है कि HTTP में सिक्योर नहीं होता, मतलब विदाउट SSL सर्टिफिकेट HTTP होता है और विद SSL सर्टिफिकेट HTTPS होता है। तो मैंने बोल दिया कि सारे HTTP जितने भी पैकेट्स आ रहे हैं, ठीक है, इनसिक्योर वेबसाइट पर आ रहा हूँ ना मैं, तो वो सारे मुझे यहाँ पे फिल्टर करके दिखाओ। अभी अगर मैं फिल्टर हटा दूँ तो ये सारे मेरे कंप्यूटर के जितने भी प्रोटोकॉल्स के जितने भी डाटा पैकेट्स आ रहे हैं, UDP जा रहा है, TCP जा रहा है, वो यहाँ पर नजर आ रहा है, लेकिन मुझे चाहिए सिर्फ HTTP वाले, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, अब मैं जाता हूँ इनकी वेबसाइट पे, मैंने फॉर्म भरा था, तो मैंने सबमिट किया, द फॉर्म हैज बीन सबमिटेड सक्सेसफुल। अच्छा, अगर मैं ये देखूँ तो मेरे पास एक डेटा पैकेट कैप्चर हुआ पोस्ट का, मैंने कल बताया था कि, अच्छा मैं यहाँ पे ज़रा स्टॉप कर लूँ उसको, वरना पढ़ते, मैंने आपको कल बताया था कि गेट और पोस्ट में डिफरेंस होता है, गेट बड़ा इजीली URL में इसके सारे पैरामीटर नज़र आ रहे होते हैं, मेरे पास यहाँ पे URL में पैरामीटर नज़र आ रहे हैं, मैंने फॉर्म सबमिट किया नहीं आ रहे, इसका मतलब है मेरा पोस्ट मेथड था फॉर्म का, पोस्ट मेथड था, पोस्ट तो यार हमारा बड़ा सिक्योर होता था, हम पासवर्ड सेंसिटिव फील्ड्स भी हम उसमें दे सकते थे, सारी चीज़ें दे सकते थे। इसमें क्या हो गया कि पोस्ट मेथड यूज़ हुआ है, लेकिन फिर भी मैं अगर यहाँ पे जाऊँ इंकोडेड डेटा में जाऊँ तो ये देखें, 3 टोकन्स भेज रहा है ये सर्वर को, मेरा सी नेम के नाम से मेरा नेम भेज रहा है, मेरा CINEC भेज रहा है, सही है, जेंडर टाइप भेज रहा है, सेल फोन नंबर भेज रहा है, और kamran@gmail.com मेरी ईमेल भेज रहा है, मेरा घर का एड्रेस भेज रहा है, मेरा
क्राइम डिटेल्स भेजा है, तो सारी चीजें यहाँ पे कैप्चर हो गई, मुझे नजर आ गई। अगर मैं सेम नेटवर्क पे कोई और ये चीजें भेज रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल के सिंपल सी बात है यार कि एनईडी यूनिवर्सिटी की आपने लैब ज्वाइन की भी है, अगर पासवर्ड तो और ही बस पासवर्ड पे आप सुबह से आपने नेटवर्क एनालाइजर ऑन करके बैठे हुए हैं, ये बातें डिस्कस नहीं कर सकते। तो सबके पासवर्ड तो आप निकाल ही सकते हैं सिंपली, तो साइबर सिक्योरिटी की रक्षा हो जाएगी यार इस तरह। तो चलें, ये सिंपल एग्जांपल थी कि यार के इनसिक्योर SSL सर्टिफिकेट्स क्यों इंपॉर्टेंट है। आप नहीं चाहते कि आपका जो क्लाइंट साइड है और सर्वर साइड है तो हमेशा इंक्रिप्टेड हो। अगर मैं चाहूँ कि यार मेरी वेबसाइट है फॉर एग्जाम्पल, मैं खोल लेता हूँ अल्नाफे, एक मिनट, अल्नाफे.com, ठीक है। तो अगर मैं फिर से यहाँ पे, एक सेकेंड, मैं साइन इन करता हूँ, ठीक है, साइन इन करते वक्त मेरा अभी अकाउंट नहीं है यहाँ पे, तो साइन अप करना होगा, राइट, साइन अप कर लेते हैं। यहाँ पे मेरे पास फॉर्म है, लेकिन ये है सिक्योर साइट, सही, कनेक्शन इज सिक्योर, hotel.alnafe.com सिक्योर साइट। मैं ज़रा फिर से अपना नेटवर्क एनालाइज करने बैठता हूँ, कंटिन्यू विदाउट सेविंग। तो अगर मैं यहाँ पे भरूँ कामरान, हसन, कामरान टेस्ट, क्यों नहीं है, फिल कर देता हूँ, ठीक है। अच्छा, ये डाटा भी मैंने पोस्ट के थ्रू भेजा, यहाँ पे यूआरएल नहीं आ रही, लेकिन जब मेरी वेबसाइट सिक्योर थी तो मेरे पास देखा, मैंने वेब एनालाइजर में मुझे कुछ नजर ही नहीं आया, चाहे अगर मैं सिक्योर भी कर लूँ तो कुछ भी नजर नहीं आया, सही, कोई डेटा नहीं। तो इसका ये फायदा होता है यार कि जो डेटा होता है वो हमारा इंक्रिप्टेड जाता है, ठीक है, तो इंक्रिप्टेड जाने का ये फायदा है। तो हमें SSL सर्टिफिकेट हमेशा इंस्टॉल करने होते हैं वेबसाइट में, ताकि कोई भी हमारा मैन इन द मिडिल अटैक ना हो सके। मैन इन द मिडिल अटैक यही होता है कि यार आपका आपका जो कनेक्शन है उसको बीच में अगर कोई अपने थ्रू गुजार रहा है, खुद रीड करके जो जा रहा है आपका कनेक्शन, तो इसका मतलब है वो मैन इन द मिडिल अटैक चल रहा है और वो आपका डाटा कॉम्प्रोमाइज हो गया। तो हमारे पाकिस्तान में इतने ऑर्गेनाइजेशन रूल्स फॉलो नहीं करती शायद, इसलिए ये बहुत सारी जगहों पे बेस्ट प्रैक्टिसेस फॉलो नहीं होती। तो वेबसाइट्स तो मैंने अभी आपको सामने सामने दिखाई, चले हम इसको बंद कर लेते हैं। अच्छा ठीक है, और क्या चीज़ें रहती हैं, ठीक है। सेकंड, फायरवॉल रूल्स। फायरवॉल रूल्स क्या होते हैं? फायरवॉल रूल्स ये होते हैं कि आप अपने, तो आपकी एप्लीकेशन जो है दुनिया से, यूजर से कनेक्टेड है, सही है, कोई भी यूजर आता है आपकी डोमेन या आपकी आईपी एड्रेस टाइप करता है उस सर्वर की, तो आपकी वेब एप्लीकेशन खुल जाती है उसके ब्राउजर में। फॉर एग्जाम्पल मैंने youtube.com खोला, youtube.com मैंने खोली, मेरे पास youtube.com खुल गई, लेकिन खुल तो गई youtube.com, आपको लगता है कि डायरेक्ट मेरी रिक्वेस्ट सर्वर पे गई होगी, नहीं, मेरी रिक्वेस्ट एक मिडिलवेयर पे गई होगी जो कि फायरवॉल के थ्रू गुजर रहा होगा। तो फायरवॉल जो होगी वो पहले डिटेक्ट करेगी यार ये कहीं ट्रैफिक जो है अब्यूसिव तो नहीं है, कहीं ये मुझे कोई अटैक, मुझे डॉस अटैक तो नहीं कर रहा, कोई कुछ कर तो नहीं रहा। अगर ये कर रहा है, फायरवॉल रूल्स क्या करेगी, मुझे ब्लॉक कर देगी। वो कैसे करते हैं, अगर मैं अपने ऐप इंजन पे जाऊँ तो सिंपल फायरवॉल रूल्स में जाऊँ, और एक डिफॉल्ट तो मेरा सबको अलाउ किया हुआ है, लेकिन अगर मैं एक रूल बनाऊँ और अपनी एक प्रायोरिटी सेट कर दूँ हाईएस्ट, सही है, हाईएस्ट प्रायोरिटी सेट कर दूँ, हाईएस्ट क्या होती है, 2147483646, और इसको बोल दूं डिनाई, और अब उस बंदे की जो एब्यूसिव ट्रैफिक है मेरा उसको मैं यहाँ पे ब्लॉक कर दूं और सेव कर दूं। तो जब वो मेरी यूआरएल पे जाएगा, ठीक है, तो वो उसको एक एरर मिलेगा 400 का, और उसको ये तो नहीं लिखा पाएगा कि फायरवॉल ने आपको ब्लॉक कर दिया, लेकिन उसको सिंपल वो रिक्वेस्ट नहीं कर पाएगा, मेरे सर्वर तक उसकी रिक्वेस्ट कभी आएगी ही नहीं, क्यों, क्योंकि मेरी फायरवॉल उसको बीच में ही ब्लॉक कर देगी। तो एब्यूसिव ट्रैफिक रोकने के लिए, फॉर एग्जाम्पल कोई आपकी वेबसाइट पे अटैक हुआ, अटैक हुआ, इंसिडेंट रिस्पॉन्स का बंदा सबसे पहले क्या करेगा, सबसे पहले करेगा क्या, वो अटैक हो कौन सी आईपी से रहा है, वो चेक करेगा लॉक्स में, लॉक्स कहाँ से मिलेंगे, वो आपको मिलेंगे यहाँ पे, ठीक है, लॉक्स मॉनिटरिंग,
लॉग लॉग ठीक है, यहाँ पे मुझे सारे लॉग्स मिल गए एंड ठीक है यहाँ पे आपको हमें सारे लॉग्स मिलेंगे हमें, तो हमें पता होगा कि यार मेरी जो प्योरली रिक्वेस्ट आई, मेरी लास्ट रिक्वेस्ट आई वो कौन सी आईपी एड्रेस से आई, फॉर एग्जांपल सही ठीक है सब चीज़ें पता चल रही होती है यहाँ पे कि हमारे जो ट्रैफिक एचटीटीपी कोई भी रिक्वेस्ट आ रही होती है, गेट या पोस्ट आ रही होती है, तो यहाँ पे हमें पता चलता है, हम उसको प्रिंट करते हैं, हमारे पास सिंपल लैब इंजन हमें हेडर्स को पकड़ा देता है उसकी आईपी एड्रेस, तो हमें आईपी एड्रेस से पता चल जाएगा यार कि ये वाला जो ट्रैफिक है ये हमारे सीक्वल इंजेक्शन करने की कोशिश कर रहा है, ये डॉस अटैक कर रहा है, ये मुझे एक सेकंड इसने मुझे एक मिनट में इसने मुझे 20,000 रिक्वेस्ट पैकेट्स भेजे हैं, इसका मतलब है ये कंप्यूटर चल रहा है, मतलब ये बॉट चला रहा है और ये डॉस अटैक डिनायल ऑफ सर्विस अटैक चला रहा है, ठीक है चाह रहा है कि मेरी जो रिसोर्सेज हैं वो इतनी ज़्यादा फुल हो जाएँ कि मेरा सर्वर बैठ गया, तो मैं क्या करूँगा उसको सिंपल जाऊँगा और उसकी आई पी एड्रेस उठाऊँगा और सिंपल अपने फायरवॉल रूल्स में जाऊँगा और उसको ब्लॉक कर दूंगा, तो वो ना आ पाएगा। इंसिडेंट चीज है, मतलब जो फॉरन जो हल है वो ये है, लेकिन फॉरन ये भी कोई चीज़ नहीं है कि वो आईपी एड्रेस ऑब्वियसली उसको आईपी प्रॉक्सी जंपिंग करके वो डॉस अटैक करे, आजकल कैसे टूल्स आते हैं, तो उसके लिए प्रॉपर साइबर सिक्योरिटी के चीज़ें टूल्स यूज हो रहे होते हैं और प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर है होता है फॉलो जो करना पड़ता है हम लोगों को, तो वो इंसिडेंट रिस्पॉन्स का काम होता है। इंसिडेंट रिस्पॉन्स साइबर सिक्योरिटी की एक ब्रांच है जो कि चीजें डिटेक्ट कर रही होती है, सबकी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस में प्रॉपर बैठे हुए होते हैं लोग, ठीक है जैसे स्काडा सिस्टम्स, लंदन की बुलेट ट्रेन स्काडा सिस्टम से चल रही है यार, सही है स्काडा सिस्टम इतने वल्नरेबल है कि उनकी एक पूरी एक टीम बैठी हुई होती है इंसिडेंट रिस्पॉन्स की, जो कि 24/7 वहाँ पे इसलिए बैठी हुई होती है कि अटैक आया था फौरन उसको ब्लॉक करा जाए, ठीक है उसको मिटिगेट किया जाए उसको प्रोसेस को, तो लंदन की बुलेट ट्रेन सही है। अच्छा और नेक्स्ट चीज़ हमारी है वल्नरेबिलिटी असेस स्कैनिंग, वल्नरेबिलिटी स्कैनिंग यार अगर मैं कौन सा टूल यूज़ कराऊँ, मैं आपको वेब सीट से स्कैन करा देता हूँ, चला वेब एप्लीकेशन स्कैनिंग करानी है, वेब सीट प्रोफेशनल लाइसेंस एक्सपायर होने वाला, ठीक है हमारे पास ये बर्फ स्वीट है, बर्फ स्वीट इज वन ऑफ द बेस्ट एक्टिव स्कैनिंग टूल, वल्नरेबिलिटी एक्टिव स्कैनिंग टूल, इसके थ्रू हम लोग अपनी वेबसाइट्स की वल्नरेबिलिटी स्कैन भी करते हैं, वो हमें बताता भी है स्कैनिंग के साथ साथ कि यार चले आपको करके दिखाते हैं, तो फॉर एग्जाम्पल मुझे स्कैनिंग करनी है, मैं करता हूँ एनआईटी की वेबसाइट पे, मैं उसकी URL लिखता हूँ और उसमें स्कैन यूजिंग HTTP और HTTPS ये बोथ पैकेट्स भेजें, मैं चाहता हूँ हाँ ये बिल्कुल ठीक है सेलेक्ट हुआ है बिल्कुल ठीक है, और स्कैन कॉन्फ़िगरेशन में अगर मैं जाऊँ तो डिफ़ॉल्ट रहने देना इसको, ठीक है अच्छा ये क्या चीज़ है, मैं चाहता हूँ कि यार के फॉर एग्जांपल मेरे पास एक तो ये है कि मेरा NAD का पोर्टल है सही, ये पेज है जिसपे मेरे पास इस पेज की अगर कोई वर्नेबिलिटी हुई वो तो मेरा स्कैनर जो होगा वो आराम से डिटेक्ट कर लेगा अगर कोई वर्नेबिलिटी हुई, अगर ना हुई तो क्या होगा, अगर ना हुई तो क्या पता नेक्स्ट पेज जो है अगर मैं अपने लॉग इन करूँ ठीक है अपनी ID स्टूडेंट ID तो इस क्या पता इस पेज के आगे कोई और कहीं पे जाके इसके कोई वल्नरेबिलिटी हो ठीक है, तो हम क्या करेंगे, तो मैं ये कर सकता हूँ, मैं आपको दिखा तो नहीं सकता बट मैं अपनी क्या करूँगा कि अपना जो आईडी पासवर्ड है उसको बोलूँगा कि यूज़ मेरे क्रेडेंशियल्स यूज़ कर लो, मैं बोलूँगा क्रेडेंशियल्स ठीक है, मैं अपनी आईडी लिख दूंगा और मैं अपना जो भी मेरा पासवर्ड होगा यहाँ पे वो लिख दूंगा और यहाँ पे ओके कर दूंगा ठीक है, तो उससे ये होगा कि वो पेजेस अभी तो मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि पासवर्ड यहाँ पे लिखना पड़ेगा, लेकिन वेब आपको स्कैनर को आप ये बोल रहे हो कि यार ये डिफॉल्ट पासवर्ड है जहाँ पे भी तुम्हें फॉर्म मिले तो उस पर ज़रा अगर लॉगिन करना हो ना तो ये यूज़ कर लेना, आप ये बता रहे हो स्कैनर को, अगर मैं इसको ओके कर दूँ तो हमारी स्कैनिंग स्टार्ट हो जाएगी, तो स्कैनिंग जो है ऑलमोस्ट 27,000-30,000 पैकेट्स भेजेगी और आपके जितने भी एरर्स और क्रिटिकल वल्नरेबिलिटीज होंगी ना वो यहाँ
क्रिटिकल वल्नरेबिलिटीज यहां पे होस्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे एक-एक करके, ठीक है. लेकिन दिस विल टेक टाइम, सम टाइम, मतलब इट विल प्रोबेबली टेक हाफ एन आवर बेसिकली टू कंप्लीट. तो इसको हम क्रॉस कर देते हैं अभी, क्योंकि फिर बहुत ज्यादा ये सीपीयू लेता है स्कैनिंग. तो बेसिकली स्कैन करने के लिए आपको थोड़ा सा, अगर 24 GB रैम नहीं है तो आपको छोड़ना पड़ता है थोड़ा सा पीसी को ना. तो अभी मैंने कैंसिल कर दिया. अगर मेरे पास इस वेबसाइट की वल्नरेबिलिटीज होंगी, आप स्कैन, बेसिकली आपको स्कैन किया, आप सिंपली alnafi.com/labs पे जाएं, वहाँ से नाफे लिनक्स इंस्टॉल करें, या फिर जो भी आपको यूएसबी लेनी है तो यूएसबी में लिया वहाँ पे वो लें, उसमें बर्फ सीट भी इंस्टॉल है, उसमें एनमैप भी स्कैन है. सो ये सारी चीज़ें स्कैन है, सारी चीज़ें उसमें ऑलरेडी इंस्टॉल्ड हैं उस लिनक्स के डिस्ट्रो में. सही, आप अगर उबंटो या फिर कोई और चीज़ करेंगे तो वो उसमें आपको टूल्स इंस्टॉल मिलेंगे नहीं. सारे डेवलपमेंट के टूल्स भी हैं उसमें, एनाकोंडा भी इंस्टॉल. अगर पाइथन डेवलपर हैं आप तो एनाकोंडा, डेटा साइंटिस्ट हैं तो आपको एनाकोंडा, बड़ा जुपिटर नोटबुक, इन सबका बड़ा जरूरत पड़ेगी, उसमें सारी चीज़ें इंस्टॉल. अच्छा, हम नेक्स्ट फेज देख लें तो हमारे पास चीज़ें हैं, ठीक है, हमने एक्टिव स्कैनिंग देख ली कि किस तरह वल्नरेबिलिटीज को स्कैन किया जाता है वेबसाइट से. ये हमने, मैंने बहुत बेसिक आपको स्कैन बताया. इसको अगर एडवांस पे जाए तो बहुत सारी चीज़ें बड़ी आसानी से निकल जाती हैं पाकिस्तान की बड़ी बड़ी वेबसाइट से. तो बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली लाइफ तो नहीं कर सकते कोई चीज़, तो प्रॉब्लम हो जाएंगी. तो अच्छा, लास्ट चीज़ ये है कि इंक्रिप्टेड आपका जो पैकेट्स डेटा है. मैंने आपको बताया SSL से तो आपको सिर्फ ट्रांसपोर्ट के जो ट्रांजिट डेटा है सर्वर टू वो और क्लाइंट और क्लाइंट टू सर्वर, ये सारा इंक्रिप्ट हो रहा है. आपका डेटाबेस में जो पासवर्ड्स हैं, आपके डेटाबेस में जितने भी डेटा है वो सब कुछ इंक्रिप्टेड होना चाहिए. लेकिन Django क्या करता है कि Django ऑलरेडी SHA-256 में पासवर्ड होस्ट करता है. मतलब SHA-256 बेसिकली एक हैशिंग एल्गोरिथम है जिसको ब्रेक करने के लिए सुपर कंप्यूटर को आई गेस थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स चाहिए, तो बड़ा सिक्योर माना जाता है. तो SHA-256 की इंक्रिप्शन लगी होती है Django में, तो Django यहाँ से इस सिलसिले में तो सिक्योर है. और दूसरी चीज़ अगर मैं आपको दिखाऊं तो Django के बारे में, अगर मैं आपको इसके मिडिलवेयर दिखाऊं तो Django में CSRF का ऑलरेडी मिडिलवेयर प्री इंस्टॉल आता है. ठीक है, Django में क्लिक चेकिंग का मिडिलवेयर ऑलरेडी इंस्टॉल आता है. ठीक है, इसमें सिक्योरिटी मिडिलवेयर में इतने सारे मिडिलवेयर हैं जो कि प्री इंस्टॉल आते हैं. अगर हम लोग Django की सिक्योरिटी, अगर मैं गूगल करूँ कि यार कि Django एप्लीकेशन में कितनी सिक्योरिटी है, तो सिक्योरिटी रेटिंग, क्योंकि बहुत सारी चीजें ना इसमें करनी ही नहीं पड़ती. सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है Django का अपना ORM है, ऑब्जेक्ट रिलेशनल मैपर. तो सारी जो SQL इंजेक्शन होती है वहां पे वो खत्म हो जाता है, क्योंकि ORM जो है वो SQL क्वेरीज डायरेक्टली लेता, वो ORM खुद कन्वर्ट करता है. यूजर चाहे जितनी भी चीज़ें दे दें हमें SQL queries injections के लिए, चाहे हमारा स्कैनर दे दे, हमें उससे कोई नुकसान होता नहीं वैसे. ठीक है, चले क्या याद है कि Django कितना सिक्योर है मैं बता दूँ कि काफ़ी सिक्योर है, लेकिन इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हमें खुद करनी पड़ती हैं. फॉर एग्जांपल हमें टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लगानी पड़ती है, हमें फाइडो इंप्लीमेंट करना पड़ता है. ठीक है, फाइडो एक टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का एक दुनिया का वर्ल्ड वाइड सबसे बड़ा वो है, स्टैंडर्ड है, वो इंप्लीमेंट करना होता है इसको और ज़्यादा सिक्योर बनाने के लिए. और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि इन डेप्थ जाके आपको देखना पड़ता है. लेकिन जो एक ओवरऑल स्ट्रक्चर है, हमें डेवलपर से बहुत सारी चीज़ें Django खुद ही हैंडल कर लेता है. ठीक है, बहुत सारी चीज़ें उसके मिडिलवेयर ब्लॉक कर देते हैं, उसके CSRF टोकन्स, हमारे जो डेवलपमेंट का टाइम है, हम लोग, मैंने बताया था CSRF टोकन्स होते हैं फॉर्म के बीच में. अगर हम देखें यहाँ पे टेम्पलेट्स हैं, टेम्पलेट्स माय ऐप के अंदर अगर हम टेम्पलेट्स देखें और इसमें कोई फॉर्म देखें, फॉर्म इसमें अगर हम देखें तो CSRF टोकन भी एक जा रहा है सारी रिक्वेस्ट के साथ. तो ये भी एक तरीका होता है कि हमारे सर्वर को पता हो कि यार ये मेरे अपने ही टेम्पलेट से कोई रिक्वेस्ट आ रही है, कहीं क्रॉस साइट फॉर्जरी तो नहीं
और क्रॉस साइट रिक्वेस्ट फॉर्जरी नहीं हो रही, इसके फुल फॉर्म में होती है, ये भी बेसिकली साइबर सिक्योरिटी का एक अटैक है। तो जेंगो इसको भी ख्याल करता है, काफी चीजें देखता है, लेकिन काफी चीजें नहीं भी देखता। तो नहीं देखता वो तो मैं आपको नहीं बताता कि क्या चीजें नहीं देखता, वो आपको खुद देखनी चाहिए, क्योंकि उसका एक अलग ही मजा होता है जब आप खुद देखते हो। ठीक है, और फाइनली हमने स्कैनिंग देख ली, हमने डिप्लॉयमेंट देख ली, हमने क्या चीज हमारी रहती है, अगर मैं अपना इंटर्नशिप चैलेंज मेरे ख्याल से ये रहता है। ठीक है, इंटर्नशिप चैलेंज यही है कि यार आपको अपनी जो आपने मेरे ख्याल से 4 या 5 गिटहब रेपोज को फॉक किया गया था, 5 लोगों ने शायद फॉक किया, गिटहब डिजाइन की थी इसी इस वेबसाइट को, ये हमने कल डिजाइन की थी राइट पूरी वेबसाइट। तो इसमें हमें काम तो ये था, हमें फ्लाइट बुकिंग सिस्टम बनाना था, यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे आना स्टार्ट हो गया। ठीक है, और सारी चीज़ें डायनेमिक होनी चाहिए, सारे पैकेजेस होटल सब डायनेमिक होने चाहिए, और कॉन्टैक्ट इसका फॉर्म तो हमने खुद ही बना दिया था राइट। अच्छा ठीक है, ये हमारा कल का चैलेंज था। आज का चैलेंज ये होगा कि मैं अपनी गिटहब रेपो की जरा लिंक दे दूँ, क्योंकि आई बीन इन्फॉर्म के लोग रेपो की चैलेंज के लिए बने। आई ट्रिपली कामरान इस चैलेंज की डेडलाइन भी बता दो कब तक है यार। ये नेक्स्ट वीक तक होगी इंशाल्लाह। ये हमारी रेपो है, 4 लोगों ने फॉक किया अभी तक मेरे ख्याल से, कल बहुत सारे लोग आ नहीं पाए थे बिकॉज ऑफ द पावर ब्रेकडाउन, मेजर पावर ब्रेकडाउन इन कराची और व्हाट्स एवर रीजन। तो रिकॉर्डिंग शेयर हो जाएगी मेरे ख्याल से मास 1-2 दिन में तुम लोग कर लोगे राइट। हाँ इंशाल्लाह रिकॉर्डिंग लोग शेयर कर देंगे, भेज रहा हूँ इसकी रेपो की, जिसने कल नहीं देखा वो कल का लेसन देख ले, और उसके बाद फिर हमारी ये चैलेंज पूरी डिपेंडेंसी राइट। तो चैलेंज ये है कि वो सारी चीज़ें चेंजेस करनी है, और फिर मुझे ईमेल करना है इस ईमेल एड्रेस पे, मैं चैट बॉक्स में ईमेल लिख रहा हूँ kamran@anafit.org। ठीक है, अब मुझे इस ईमेल एड्रेस पे उसकी लिंक, उसकी रेपो जो फॉर्क करेंगे आप मेरी, उसको फॉर्क करने के बाद जो उसमें एडिटिंग करेंगे उस रेपो की लिंक मुझे आप भेजेंगे। ठीक है, और अपना नाम, अगर रोल नंबर तो नहीं, यूनिवर्सिटी नहीं है ये, तो नाम और कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल एड्रेस, हम ईमेल एड्रेस तो आप ईमेल करेंगे तो आ जाएगी, कॉन्टैक्ट नंबर और नाम मुझे जरा उसमें मैंशन कर देगा अपना। ठीक है, तो ये हमारा चैलेंज था। तो आई गेस आई एम डन विद द वर्कशॉप नाउ, और आई थिंक वी कैन ओपन द फ्लोर फॉर Q&A। इफ एनीवन हैज एनी क्वेश्चंस, अगर क्वेश्चन चैट बॉक्स में इसको भी कोई, हाँ देखें तो मैं वो जरा रीड कर लेता हूँ चैट बॉक्स अगर ऊपर से आए हम लोग। सर कैन यू प्लीज शेयर एन राफी अहमद पूछते हैं ओवरव्यू ऑफ वर्ल्ड टाइम, हमने प्रॉपर पूरा उसमें स्ट्रक्चर बनाया था और उसको होस्ट करी थी, उसकी डेटाबेस सेट की थी और टेम्पलेट्स बनाए थे उसमें, हमने उसका URL सेट की थी, हमने उसका जेंगो का आर्किटेक्चर पढ़ा था हमने, और क्या क्या पढ़ा था ये आप रिकॉर्डिंग्स देख सकते हैं, रिकॉर्डिंग शेयर हो जाएंगे इंशाल्लाह। कैन यू प्लीज एक्सप्लेन व्हाट इज REST API, व्हाट इज द मेन पर्पस ऑफ दिस। यार REST API जवाद शाह पूछते हैं, REST API ये होती है कि REST बेसिकली प्रोटोकॉल है। तो APIs क्या होती हैं पहले ये समझ लें, API ये होती है कि आपके सर्वर पे एक कोड है, ठीक है, मैं चाहता हूँ उस कोड को रन करूँ। ठीक है, अब मैं आपके सर्वर का एक्सेस तो नहीं है मुझे, तो आप क्या करते हो वो सर्वर का कोड लिखते हो। फॉर एग्जांपल मैंने एक कोड लिखा ऐसी एप्लीकेशन में हमने जो बनाई थी उसी की बात कर लेते हैं, मैंने एक व्यूज का कोड लिखा और उस पर एक मेरा ये व्यू है, ठीक है, ये एक मेरा कोड है, फंक्शन है कॉन्टेक्टेड का, मैं चाहता हूँ ये कॉन्टेक्टेड का आपके सर्वर पे कोड रन कराऊँ, कैसे कराऊंगा। मैं बोलूँगा यार मैं आपको एक एंड पॉइंट दे देता हूँ, सही है, उस कॉन्टेक्टेड का व्यूज डॉट कॉन्टेक्टेड का एंड पॉइंट क्या है, मेरी पेज डोमेन स्लैश कॉन्टेक्टेड, अगर मैं आपको ये दे दूँ स्लैश कॉन्टेक्टेड, तो आप मुझे इस पर अपने पैरामीटर्स पास करवा के आप गेट रिक्वेस्ट मारें या पोस्ट रिक्वेस्ट मारें, मेरे सर्वर पे वो चीज़ चल जाएगी। तो ये बेसिकली एक एंड पॉइंट है, ठीक है, डेटा ट्रांसफर करना है मुझे, फॉर एग्जाम्पल किसी को अलर्ट करना है किसी चीज़ को, तो हर चीज़ के लिए API यूज़ कर रही है। तो मुझे फ्रंट एंड और बैक एंड को कनेक्ट करना है उसके लिए भी API, फ्रंट एंड हर चीज़ मुझे बैक एंड पे भेज रहा होगा, कैसे भेज रहा होगा, बैक एंड पे एक एंड पॉइंट होगा
बेसिकली एक API होगी जो कि कैच कर रही होगी, मैं भेज रहा हूँ फ्रंट एंड को चीज़ें फुल स्टैक में, तो फ्रंट एंड में एक API बनी होगी, चाहे मैं रिएक्ट से बनाऊँ किसी चीज़ से बनाऊँ, तो वो सारी चीज़ें कैप्चर कर रही होगी, तो सारी चीज़ें एक कनेक्शन बना होगा REST APIs का दोनों साइड का, ठीक है, डुप्लेक्स ट्रैफिक जा रहा होगा, बोथ साइड जा रहा होगा, तो ये बेसिकली API का फंक्शन होता है यार। आई होप के समझ आई बात। चैट कहाँ चला गई, स्क्रीन चैट कहाँ गई, की बात हो गई, वो मेरे साथ काम नहीं कर, ओके आर यू गोना प्रोवाइड रिकॉर्डिंग ऑफ बोथ डेज, यार मैं प्रोवाइड ही करूंगा, ये IEEE NCS इंशाल्लाह आपको प्रोवाइड कर देगी, YouTube पे अपलोड करेगी आई गेस, सॉरी हाउ कैन आई गेट दीस लेक्चर्स, ठीक है बता दिया, विल यू शेयर दीस ऑन अलाफे पेज एट Facebook, Facebook पे शेयर आई गेस कर सकूँ, चलो मैं पूछ लेता हूँ, अगर कर सकते हैं तो कर देंगे, हो सकता है अगर ये लोग अपनी पेज से शेयर कर दें तो मैं रिक्वेस्ट कर लूँगा कि उनसे कि अलाफे के पेज पे इसकी रिकॉर्डिंग इनके पेज के शेयर पोस्ट शेयर कर दिया, बट आई एम स्केप्टिकल अबाउट दैट, आई एम नॉट श्योर, तो ओवर टाइम का सेशन कासिम मसूदी की पूछते हैं, डू यू नो अबाउट स्काडा सिस्टम्स वल्नरेबिलिटीज, काइंडली कंसीडर माय क्वेश्चन, थैंक यू वकास, स्काडा सिस्टम्स यार मैंने बीच में बताया था, अच्छा आई एम एक्चुअली डूइंग एन इलेक्ट्रिकल, आई एम ए स्टूडेंट ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का ना एक बज वर्ड होता है स्काडा, स्काडा सिस्टम्स और उसकी चीज़ें सीखनी है मुझे, कोर्स करना है स्काडा सिस्टम्स का मुझे, इसको 25,000 पे करना है 2 महीने कोर्स को, मुझे इसको इतने पे करना है, मैंने तो बहुत देखा है अपने साथ के लोगों में, ठीक है, स्काडा सिस्टम्स का जो स्पेशली NETN के इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स में इतना हुआ है, एक बज वर्ड बना हुआ है स्काडा, तो वो कि आज की दुनिया स्काडा पे चल रही है, हाँ सही है चल रही है, वर्नेबिलिटीज़ की तुमने बात करी वकास, तो मैं बोलूँगा यार स्काडा सिस्टम जितनी वर्नेबिलिटीज़ हैं, यार मैं एक वीडियो दिखाना चाहूँगा आप लोगों से, आपको अलाफे के अगर मैं पास पोर्टल खुलाऊँ, अगर मैं एक वीडियो आपके साथ शेयर कर सकूँ, स्काडा प्रिवेंशन, ये हमारा अलाफे का पोर्टल है बेसिकली, तो यहाँ पे एक कोर्स है स्काडा प्रिवेंशन डिटेक्शन, तो स्टार्ट कोर्स करते हैं, और इसमें आई गेस एक लेक्चर था मॉडबस प्रोटोकॉल, मास इस वीडियो की आवाज आ रही, मास इस वीडियो की आवाज आ रही मुझे बताना, प्ले करो, नहीं नहीं आ रही, नहीं ओके चलो मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, तो इस वीडियो में बेसिकली हम देख रहे हैं कि स्काडा सिस्टम्स में जो कम्युनिकेशन OT टेक्नोलॉजीज क्या होती हैं, सबसे पहले इसने ये डिफाइन किया है, OT टेक्नोलॉजीज यार ऑपरेशन टेक्नोलॉजीज होती हैं, कि इंडस्ट्री में मेरी आवाज़ तो आ रही है ना मास, हाँ तुम्हारी है, तुम्हारी आवाज़ आ रही है, परफेक्ट परफेक्ट, सही है, ऑपरेशन टेक्नोलॉजीज जो होती है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दैट कनेक्ट डिटेक्ट्स और कॉजेस अ चेंज थ्रू द डायरेक्ट मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल ऑफ इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट, तो ऑपरेशनल टेक्नोलॉजीज इंडस्ट्री में जितनी भी होती हैं, फॉर एग्जांपल किसी का हार्डवेयर कंट्रोल करवाना है, PLCs कंट्रोल करवाने हैं, जो भी है वो सब OTs में आती हैं, ठीक है, तो OT की एक अम्ब्रेला के अंदर आया जाता है, आती हैं वो, उसमें सबसे पहली जो मेजर सिस्टम होता है वो होता है इंडस्ट्रियल कंट्रोल सिस्टम, जिसको ICS भी कहते हैं, बड़ा फेमस नाम है ICS का डाटा आपने सुना होगा, तो अगर हम उसकी सिक्योरिटी की बात करें तो ICS के अंदर चार मेजर चीज़ें आती हैं, स्काडा सिस्टम्स आते हैं जो कि सुपरवाइजरी कंट्रोल एंड डाटा एक्विजिशन होता है, तो ये सेकंड होता है RTU रिमोट कंट्रोल यूनिट, रिमोट टर्मिनल यूनिट, थर्ड PLCs होते हैं प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर्स, HMIs होते हैं, तो ये चारों चीज़ें आती हैं ICS में, चलो मैं इसको ज़रा फास्ट फॉरवर्ड कर दूँ, अच्छा स्काडा सिस्टम्स के जो इंडस्ट्री में हमारा कनेक्शन होता है, अगर हम उसका आर्किटेक्चर पढ़ते हैं तो ये होता है कि यार एक सा होता है उसके नीचे उसकी स्लेव लेयर होती है, स्लेव लेयर क्या करती है, उसमें बहुत सारी चीज़ें कनेक्ट होती हैं, उसमें RTU हो सकता है, PLC कनेक्ट होता है, PLC और RTU हो सकता है, PLC कनेक्ट हो सकता है, और जो मैंने दूसरी चीज़ें बताई थी आपको वो चीज़ हो सकती हैं,
ये करके हो रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल मेरी एक लिफ्ट लगी हुई है इंडस्ट्री में किसी चीज की, वो पीएलसी से कनेक्टेड है, तो सारा डाटा जो होता है लिफ्ट का वो जाता है पीएलसी में, और पीएलसी जो है वो मेरे स्काडा को डाटा बेस्ड है कि यार ये डाटा है और ये डाटा मेरे स्काडा तक पहुँचा दो, और स्काडा क्या करता है एचएमआई के थ्रू वो सारी चीज़ें आपको विजुलाइज करके बता देता है. ठीक है, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो आप इस तरह स्काडा से. तो ये बीच ये जो ये वाली लेयर है वो हमारी है स्लेव लेयर, और ये वाली लेयर है जो कि है स्काडा की सुपरवाइजरी कंट्रोल एक्विजिशन डाटा एक्विजिशन जो है एंड डाटा सुपरवाइजरी कंट्रोल एंड डाटा एक्विजिशन की फुल फॉर्म होती है स्काडा सिस्टम की. तो बेसिकली इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है. तो और ये स्काडा सिस्टम हमें एचएमआई से वो उसको प्रॉपर डाटा विजुलाइज करवा देता है. अब हमें जो डाटा है वो हमारा लिफ्ट का जाता है पीएलसी में स्लेव लेयर पे, स्लेव लेयर से मास्टर लेयर पे जाता है स्काडा में. ठीक है, अब मैं अगर मैं इस पीएलसी और स्काडा के बीच में जो एरो बना हुआ है इस पर जो डाटा पैकेज ट्रांसफर हो रहे हैं वो किस प्रोटोकॉल पे हो रहे हैं, टीसीपी प्रोटोकॉल हो रहा है क्या हो रहा है, उसको हम कहते हैं मॉडबस. ठीक है, तो मॉडबस प्रोटोकॉल के थ्रू हम लोग सारा डाटा ट्रांसफर कर होते हैं फ्रॉम द पीएलसी टू द स्काडा सिस्टम इंडस्ट्रीज में. तो अच्छा, अगर हम मॉडबस की बात करें तो मॉडबस इतना इनसिक्योर प्रोटोकॉल है कि ये आईएसओ स्टैंडर्ड तो बना हुआ है बट ये इतना ज्यादा इनसिक्योर इतना इनसिक्योर प्रोटोकॉल है कि इसको इजीली इसको हैक किया जा सकता है. और किस तरह हैक किया जाता है, चले आप हम लोग ये साइबर सिक्योरिटी की वर्कशॉप थी नहीं बट ये मेरे ख्याल से बन गई है, वो देख लेते हैं इस वीडियो को. ठीक है, ठीक है, मॉडबस प्रोटोकॉल में तीन चीजें आती हैं, टीसीपी प्रोटोकॉल, टीसीपी प्रोटोकॉल, एसकाई प्रोटोकॉल और रिकॉर्ड्स प्रोटोकॉल होती है, मुझे याद नहीं आ रहा है बस. ठीक है, तो अच्छा मैं इसको जरा एक्सपायर्ड में फास्ट फॉरवर्ड कर लूँ ताकि वीडियो आगे चले जाए. एक्सप्लेन कर आ रहा है बेसिकली. अच्छा, मॉडबस पहले मैंने एक सिमुलेटर है जो कि मेरे मॉडबस जितनी कम्युनिकेशन होगी ना प्रोटोकॉल, फॉर एग्जांपल मैं इंडस्ट्री में, मेरे पास पीएलसी तो नहीं था अभी जब वीडियो में बना रहा था ये, तो पीएलसी नहीं था तो मैंने उसको एक पीएलसी का और पीएलसी और स्काडा के बीच में जो डेटा ट्रांसफर होता है उसका एक सिमुलेटर होता है मॉडबस पहल के नाम से, वो आपको sourceforge.net की वेबसाइट पर मिल जाएगा, अवेलेबल है, वो वहाँ से डाउनलोड कर लें. ठीक है, तो इसको मैं ऑन कर लेता हूँ. ठीक है, अच्छा मेरे पास यहाँ पे अभी दो मशीन होंगी, एक मेरा जो मेरी बेस कंप्यूटर की Ubuntu मशीन है जो अभी यूज़ हो रही है, इसके बाद मैं अपने नाफा लिनक्स ऑन करूँगा जो कि मेरी अटैकिंग मशीन होगी, मैं इस पे अपना पीएलसी का मॉडबस चलाऊंगा, मेरी जो मेरी टारगेट मशीन है, मेरी बेस मशीन है, और मैं हैक करूँगा उसको अपने नाफा लिनक्स से, अपनी दूसरी मशीन से. ठीक है, मैं दो लैपटॉप यूज करता था, इससे मैंने उसको वीएम में नाफा लिनक्स चलाया और उसमें मेरे पास सारे टूल्स इंस्टॉल थे इसके हैक करने के लिए, तो मैंने उसको हैक करने के स्टार्ट किया. सबसे पहले मैं करता हूँ मॉडबस पहल के थ्रू अपनी टारगेट मशीन को बना लेता हूँ जो मैंने डाउनलोड किया था मॉडबस पाल, तो इसको मैंने डाउनलोड करके स्टार्ट करा, ये सिमुलेटर ऑन हो गया. अब टीसीपी पे मैंने बोला पोर्ट नंबर 502 पे डाटा ट्रांसफर करो मॉडबस प्रोटोकॉल के थ्रू. ठीक है, मॉडबस प्रोटोकॉल वही प्रोटोकॉल है जो कि हम लोग स्काडा में यूज होता है. हम देखते हैं अभी किसको हैक किस तरह करते हैं, तो इसका मैं बोल देता हूँ कि इसको रन कर दो, आप पैकेट ट्रांसफर करना स्टार्ट करो. ताकि हम इसको स्लेव सेट कर रहे हैं, मेरा पहला पीएलसी है फॉर एग्जांपल, ये मैं इसका नाम रख लेता हूँ केमिकल लेबोरेटरी, सही, या वाटर टैंक रख लेते हैं इसका नाम. ठीक है, अगर हम लोग और इस वाटर टैंक की जो डिफॉल्ट वैल्यूज हैं जो कि हम भेजना चाह रहे हैं वो होल्डिंग रजिस्टर्स की हम चाहते हैं वैल्यूज, ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स को ज़्यादा अच्छा, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर्स को ज़्यादा अच्छा समझ आ रहा होगा कि होल्डिंग रजिस्टर्स पीएलसी क्या होते हैं. तो होल्डिंग रजिस्टर्स में हम उसकी वैल्यू सेट कर देते हैं, मैंने 10 होल्डिंग रजिस्टर्स ऐड करे और इन सबकी वैल्यू सेट कर दी. ठीक है, जो कि मैं चाहता हूँ कि मेरा सिम्युलेटर एज अ पीएलसी और स्काडा काम करके कम्युनिकेट करे एक सिम्युलेटर के थ्रू. ठीक है, मैंने सिमुलेटर ऑन कर दिया, मैंने रन कर दिया, अब जो भी पैकेट्स थे वो ट्रांसफर हो रहे हैं. अब मेरा पीएलसी जो है वाटर टैंक के साथ स्काडा को अपना डाटा ट्रांसफर कर रही है. ठीक है, मैं अपनी आईपी चेक कर रहा हूँ, मेरी जो जो कंप्यूटर की जो जो मेरी टारगेट मशीन है उसकी आईपी एड्रेस ये है. ठीक है,
अब मैं अपनी अटैकिंग मशीन पे जा रहा हूँ, मेरी जो नाफा लिनक्स ऑन हुई है, मैं वर्चुअल बॉक्स में नाफा लिनक्स ऑन की हुई है। नाफा लिनक्स आपको nafa.com/lab से मिल जाएगी। उसमें मैंने टर्मिनल ऑन कर लिया नाफा लिनक्स में। अच्छा टर्मिनल ऑन कर लेता हूँ। अच्छा यहाँ पे हमें कोई नाफा लिनक्स में मुझे कोई डिफॉल्ट टूल्स यूज नहीं करने थे, इंस्टॉल नहीं करने थे, डायरेक्ट सब चीज़ें ऑलरेडी इंस्टॉल थी। सही है, डायरेक्टली सारी चीज़ें इंस्टॉल थी। इसमें एक फ्रेमवर्क खिलाया जाता है मेटास्प्लॉइट फ्रेमवर्क, जो कि हैकिंग और एथिकल हैकर्स और हैकर्स बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और ये फ्रेमवर्क मतलब एक मेरे ख्याल से बहुत एडवांस फ्रेमवर्क है हैकिंग में और साइबर सिक्योरिटी में माना जाता है। इसको कहते हैं मेटास्प्लॉइट फ्रेमवर्क। तो हम उसको यूज़ करके आज हैक कर स्काडा सिस्टम्स को हैक करने जा रहे हैं। तो MSF कंसोल हमने ऑन किया अपने नाफे लिनक्स के अंदर। ये ऑलरेडी इंस्टॉल होता है नाफे लिनक्स के अंदर मेटास्प्लॉइट। आपको डाउनलोड नाफे लिनक्स इंस्टॉल कर लें या फिर आप USB मंगवा लें nafa.com/lab से। ठीक है, मेरा ये MSF कंसोल रेडी हो गया। अब हमारी मशीन जो है वो रेडी टू अटैक हो गई है। इसलिए सबसे पहले हम मशीन को टारगेट करने से पहले, अपनी टारगेट मशीन को हैक करने से पहले हम चेक करना चाहते हैं कि यार उसकी उस आईपी एड्रेस की, उसकी मशीन जो इस पर चल रही है, उस PLC की जो वो आईपी एड्रेस है जो ट्रांसफर कर रहा है, उसका कौन कौन से पोर्ट्स ओपन है। सही है, उसका TCP पोर्ट ओपन है या नहीं है चेक कर लेते हैं। इस कार्टर में हमने TCP प्रोटोकॉल 502 पे हमने ऑन करवाया था उसको, हम देख लेते हैं कि ऑन है या नहीं है। हम सिंपली NMAP यूज़ कर रहे हैं, नाफा लिनक्स बिल्ट इन आती है NMAP के, ऑलरेडी इंस्टॉल होता है उसमें। ठीक है, उसमें हमने पोर्ट डिफाइन की 502 और मैंने अपनी टारगेट मशीन की IP एड्रेस डाली। मैं ऑन करता हूँ तो मुझे बताता है यार 50 TCP प्रोटोकॉल पोर्ट ओपन है। सही है, MBAP मतलब मॉडबस एप्लीकेशन, मेरे पास पोर्ट ओपन है, इसका मतलब मैं इसको एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, ये रनिंग है, मुझे पता चल गया बात। एक्सपायर्ड करने के लिए हमारे पास मॉडबस के डिफरेंट प्रोटोकॉल डिफरेंट एक्सप्लॉइट्स अवेलेबल। सही है, तो हम मेटास्प्लॉइट में हमारे पास बिल्ट इन बहुत सारे एक्सप्लॉइट्स अवेलेबल है, जो कि हम लोग सर्च करते हैं कि सर्च मॉडबस देख के, हमने सर्च किया तो हमें एक मॉड्यूल मिला हमें मेटास्प्लॉइट के अंदर, मॉडबस फाइंड यूनिट आईडी। ठीक है, यूनिट आईडी बाय डिफॉल्ट 1 होती है, तो हमें इसको ये करने की ज़रूरत नहीं है। हमने रीड एंड राइट ऑपरेशन करवाना है हमें मॉडबस पे, तो हम ये वाला जो हमारा मॉड्यूल है मेटास्प्लॉइट का, हम वो यूज़ करते हैं। ठीक है, तो हो ये रहा है, हमें क्या कराना है, हमारी जो डिफॉल्ट वैल्यूज मैंने स्लेव्स में ऐड करवाई थी, जो कि वो मेरा सिम्युलेटर एज अ PLC बनकर स्काडा को भेज रहा है। अब वो अगर मेरी वो चीज़ें मैं रीड करवा लूँ और राइट करवा लूँ, मतलब उसको मैं अपडेट करवा दूँ एज अ टारगेट, मतलब विदाउट एनी ऑथेंटिकेशन, इसका मतलब है मैंने वो मशीन को हैक कर लिया था और वो मशीन अब मेरी चीज़ों को एज एन इनपुट लेकर और मेरी चीज़ें मान रही है और मैं अपनी मर्जी से उसमें सारे राइट ऑपरेशन करवा रहा हूँ, उसकी होल्डिंग रजिस्टर्स की वैल्यू खुद ही राइट करवा रहा हूँ। सही है, ऐसे होल्डिंग रजिस्टर की वैल्यू राइट के बताता हूँ कि यार वैसा स्काडा सिस्टम को लगेगा कि मैंने एक कोई मैंने फॉर एग्जाम्पल मैंने होल्डिंग रजिस्टर की मैक्सिमम वैल्यू थी 10, मैंने कर दी उसकी 20, स्काडा सिस्टम वहीं पर डाउन हो जाएगा, बोलेगा यार कि अलर्ट फ्लैग अलर्ट दे देगा कि यार कि हमारा सिस्टम एबनॉर्मल बिहेव कर रहा है, तो वहाँ पर हमारा सिस्टम डाउन हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल के इलेक्ट्रिक यूटिलिटीज में स्काडा सिस्टम चल रहा है, वहाँ पे हम लोगों ने अगर अटैक कर दिया, रीड एंड राइट ऑपरेशन हमने कर दिया, तो के इलेक्ट्रिक का सर्वर ऑटोमेटिकली डाउन हो जाएगा। सही, उनके उनके फीड रिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे इस तरह। तो ये कैसे कराते हैं वो हम देख लेते हैं। हमने सिंपल एक मॉड्यूल यूज कर रहे हैं हम, तो मॉड्यूल यूज करने के लिए हम करेंगे यूज उस मॉड्यूल का नाम, उसमें हम देख लेते हैं हमारे पास मॉड्यूल में क्या क्या ऑप्शन है। हमारे पास डेटा एड्रेस है, डेटा कॉल्स है, बस हमारा होस्ट सेट करना है जो कि हमारा टारगेट होस्ट है। ठीक है, हमने अपने टारगेट होस्ट को हम लोग वही अपनी टारगेट मशीन की जो हमारे स्काडा की सिम्युलेटर की IP है वो सेट कर लेते हैं और इसकी पोर्ट भी सेट कर लेते हैं हम। अच्छा, डेटा एड्रेस कौन सा, मैंने आपको याद होगा 1 से 10 तक डेटा एड्रेस वहाँ पे स्टोर करवाए थे अपने उसके अंदर, जो मेरा वो था
जो मेरी मशीन थी सिमुलेटर था जिसमें मैं पीएलसी की 10 होल्डिंग रजिस्टर्स की वैल्यू करवाई थी, तो मैं कह रहा हूँ कि सेकंड वाले रजिस्टर की वैल्यू सेट कर रहा हूँ अभी मैं, सही, मैं चाहता हूँ कि इस पर अटैक करूँ सेकंड रजिस्टर वाली वैल्यू पर, तो इसको अटैक करते हैं। तो अच्छा, इसमें मैंने देखा इस मॉड्यूल के अंदर मेरे पास क्या क्या एक्सप्लॉइट्स अवेलेबल है, मतलब मेरे पास क्या क्या टास्क कर सकता हूँ इस मॉड्यूल के अंदर। तो मैंने देखा शो एक्शंस लेगा और देखा कि यार इसमें मेरे पास 7-8 चीज़ें आती हैं। सबसे पहला है रीड होल्डिंग रजिस्टर, तो हम लोग पहले रीड कराते हैं वैल्यू को। अच्छा, मैंने ये देखें कि मैं अलग मशीन पे हूँ, स्काडा मेरा कहीं और चल रहा है, और मैं सिर्फ उसके आईपी एड्रेस से सारी चीज़ें कर रहा हूँ, सिर्फ आईपी एड्रेस बता दी मुझे। तो अब मैं उसके होल्डिंग रजिस्टर की वैल्यू रीड कराने के लिए क्या करूँगा, मैं इसको सेट कर लूँगा, मैं इस एक्शन को सेट एक्शन और रीड होल्डिंग रजिस्टर, और सिंपली रन कर दूंगा। मेरे पास वैल्यू आ गई 23, एड्रेस 2 पे 23 वैल्यू है, मैंने रीड कर लिया। अगर मैं कंफर्मेशन करूँ इसकी, तो मैं अपनी ज़रा टारगेट मशीन खोल लेता हूँ। टारगेट मशीन पे अगर मैं वैल्यूज देखूँ, सेकंड एड्रेस पे 22 वैल्यू थी। अच्छा, ये 0 से स्टार्ट होता है, सही है, तो इसलिए यहाँ पे 3 पे नज़र आ रहा है 22। तो हमने पता, सिर्फ एक आईपी एड्रेस से हमने स्काडा सिस्टम्स के होल्डिंग रजिस्टर्स की वैल्यू रीड करवा ली, सही है, यूजिंग नाफा लिनक्स और मेटास्प्लॉइट फ्रेमवर्क। तो इतने ज़्यादा वल्नरेबल है। अगर मैं चाहता हूँ कि यार इसको रीड ऑपरेशन तो हर कोई करा ले, राइट करवाना चाहता हूँ, तो राइट करवाने के लिए मैंने यूज़ करा है अपना एक्शन, सो एक्शंस में मैंने लिखा राइट रजिस्टर, और उसमें सब चीज़ें सेट हैं। अच्छा, डाटा जो था मुझे करवानी है, जो मैंने डाटा भेजना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ 44444 आ जाए, सही है। मैंने रन किया, अब देख रहे हैं सेकंड वाले मेरी टारगेट मशीन पे, सेकंड वाले उस पर वैल्यू अपडेट हो गई होल्डिंग रजिस्टर की 4.44444। तो ये मैंने राइट ऑपरेशन करवा दिया। अच्छा, इसके नुकसान क्या हैं? इसके नुकसान सिंपल ये हैं कि यार हमारे जो वैल्यूज़ वो नहीं देना चाहता था, मेरे वाटर टैंक की वैल्यूज़ जो नहीं थी, मैंने वो उसको दे दी, और मैंने बेसिकली फॉल्स पॉजिटिव दे दिया उसको, ठीक है। फॉल्स पॉजिटिव देने की वजह से मेरी अलर्ट्स हो गए, मतलब मेरा स्काडा सिस्टम ने अलर्ट दे दिया, HMI पे अलर्ट आ गया, मेरे बहुत सारे उसने ब्रेकर ट्रिप कर दिए। इतने ज़्यादा इसकी मतलब कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं इसकी, जस्ट बिकॉज के स्काडा सिस्टम का मॉडबस प्रोटोकॉल यूज़ करता है, मॉडबस प्रोटोकॉल ऑथेंटिकेशन फ्री होता है, ठीक है। इसको प्रिवेंट करने के लिए, डिटेक्शन करने के लिए क्या चीज़ होती है, आपको अलनाफे के प्लेटफॉर्म पर चीज़ें पता कर सकते हैं आप सारी चीज़ें, ठीक है। अलनाफे का एक बेसिकली मैं हूँ, तो है alnafe.com/scots। इसमें हमारे पास जो जो साइबर सिक्योरिटी में और इंटरेस्ट देते हैं, तो उनको उनके लिए है कि स्कॉट्स बेसिकली स्टैंड फॉर साइबर सिक्योरिटी, साइबर डिफेंस, ऑफेंसिव पेन टेस्टिंग, डिजिटल फॉरेंसिक एंड स्काडा ICS सिक्योरिटी। तो ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं, और इसमें हमारे पास अगर मैं जूम करके दिखाऊँ, तो ये कोर्सेज जो हैं वो पढ़ाए जा रहे हैं। तो बहुत सारी चीज़ें मैंने खुद यहाँ से कॉमर्स एक्सेल से सीखी हैं, जो हमारे CEO हैं। तो अगर किसी और को इंटरेस्ट हो वल्नरेबिलिटी असेसमेंट, यहाँ पे हमें स्काडा की प्रिवेंशन बताई जा रही हैं, हमें स्काडा सेंटर ऑफ इंटरनेट सिक्योरिटी का कोर्स है हमारे पास, क्रिटिकल सिक्योरिटी कंट्रोल सेट करने के, नेटवर्क थ्रेट हंटिंग का है हमारे पास कोर्स, इसमें ISO के स्टैंडर्ड्स बताए जाते हैं 27,000 के साइबर सिक्योरिटी के, और CISSP जो हमारा बेसिक लेवल सर्टिफिकेशन है उसकी, हैकिंग 101 इज द मतलब जो मैं कहूँगा सबसे ज़्यादा इन डेप्थ कोर्स है हैकिंग का, एथिकल हैकिंग के लिए, तो परफेक्ट कोर्स मैं कहूँगा इसको, इसमें इतने ज़्यादा चीज़ें हैं। तो मतलब बेसिकली ये कोर्स टैग जो है ये बनता है इन सब कोर्सेज से मिला के, और यहाँ पे alnafe.com/scots पे आप जाके इसको विजिट कर सकते हैं, इस टैग को, सही है, सिंपल alnafe.com/scots। दिस इज फॉर दोज जो साइबर सिक्योरिटी में इंटरेस्ट देते हैं। अच्छा, साइबर सिक्योरिटी में इंटरेस्ट की कोई खास वजह तो नहीं है, लेकिन मैंने आपको बताया था कि कंप्लीट पैकेज बनने के लिए तो आपको बहुत सारी चीज़ें सीखनी पड़ेंगी, ठीक है। डू यू नो अबाउट अकाज अहमद सिद्दीकी, आपकी क्वेश्चन में ऐसे काफ़ी लंबा ही मैंने जवाब दे दिया इसका। इज नोट बेटर? यार हंसला, मैंने मतलब मैं फ्रंट एंड पे रिएक्ट यूज़ कर रहा हूँ, सही करता हूँ, बट मैं पर्सनली बैक एंड पे जंगो यूटिलाइज करता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि यार नोड इतना ज़्यादा हाई लेवल एप्लीकेशन के लिए सूटेबल नहीं है, इतना ज़्यादा स्केलेबल एप्लीकेशन के लिए इतना ज़्यादा के, ये मेरा ओपिनियन है, बहुत सारे लोग नोट के जॉब्स वाइज नोट बड़ा बेहतरीन है, इतनी जॉब्स आती हैं नोट JS की, यार के क्या बताऊँ, ठीक है, पाकिस्तान में स्पेशली बहुत आती हैं,
दुनिया में पाइथन की ज्यादा आ रही होती है जेंगो की। और वकास व्हाट अबाउट वायरशार्क? यार वायरशार्क यूज करके बताया था आप शायद डेट आयो वकास दे वाज इंटरनेट इशू काइंडली अबाउट द चैलेंज अलावा हम इसकी लिंक शेयर कर लेंगे तो आप ये रिकॉर्डिंग देख सकती हैं जो कि आपने मिस किया हो ठीक है। इफ देयर एनी अदर क्वेश्चन यू कैन अनम्यूट योर माइक एंड आस्क मी राइट अवे और अदरवाइज वी कैन रैप दिस मीटिंग अप। और अच्छा ये मेरे ख्याल से अनरीड मैसेजेस हैं इसका और नहीं आई गेस खत्म होगा ठीक है। तो इफ यू गाइस एनी क्वेश्चन प्लीज आस्क मी और वी कैन रैप दिस मीटिंग अप। आई होप के आप लोगों ने कुछ सीखा हो इस मीटिंग से इस वर्कशॉप से दो दिन की वर्कशॉप जो है हमारी एटलीस्ट मुझे वेब एप्लीकेशन का तो नहीं पता मैं साइबर सिक्योरिटी बहुत पढ़ लिया तो अच्छा एफ आई ई की वेबसाइट पर कोई नहीं जाएगा वो सिर्फ एक लर्निंग पर्पज के लिए था connect React frontend with Django. REST APIs, Hamza. How would you connect React frontend with Django backend? Yeah, REST APIs both ends to banti hain. Usko agar main proper samjhane lagun to matlab proper course hona chahiye, iska ek track hona chahiye, matlab workshop pe nahi samjhate. To bada detail ho jayega. Lekin APIs ke through connection banate hain hum. Front end ko bolte hain tum yaar tumhara ye end point hai aur back end ko bolte hain ke tumhara ye end point hai. ठीक है उसको ऑथेंटिकेशन सेट कर देते हैं ऑब्वियसली उसके प्रोटोकॉल्स होते हैं हेडर्स होते हैं उसके सिक्योरिटी है ओके ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी जो आके बतानी थी अगर कोई क्वेश्चन है और किसी और का तो प्लीज़ पूछ सकते हैं फिर वरना मीटिंग का टाइम तो खत्म हो चुका है वर्कशॉप का। और इंटर्नशिप चैलेंज ये है कि आपको नेक्स्ट वीक का टाइम है नेक्स्ट वीक के बाद जो जो मेरे पास एप्लीकेशन आएंगी उसको ई मेल पर कामना एडर नाफिल पे उसको मैं रीच आउट कर लूँगा ईमेल पर रिप्लाई करके एंड देन वी विल सेट अप अ मीटिंग जिसमें हम एक छोटा सा टेक्निकल इंटरव्यू लेंगे मैं होऊंगा मेरी टीम होगी लाफे की एंड देन वी कैन बेसिकली यू कैन गेट अ हेड स्टार्ट इन द लाफे एज वेल एज एन इंटर्न और एज अ परमानेंट जॉब डिपेंडिंग ऑन द स्किल सेट दैट यू पजेस ठीक है। तो अगर कोई क्वेश्चन नहीं एक और क्वेश्चन आया कैसा आया सजेस्ट बेस्ट प्लेटफॉर्म टू लर्न फुल स्टैक डेवलपमेंट। यार मोहम्मद अमीर माविया ब्रदर मैं प्लेटफॉर्म तो अल्लाह से अभी तक ये फुल स्टैक का ट्रैक नहीं करवा रहा बट आएगा इंशाल्लाह इसमें अल्लाफे पे आएगा और अल्लाफे का तो मैं गारंटी ले सकता हूँ कि उसके जो ट्रैक्स होते हैं वो कितने अच्छे होते हैं क्योंकि मैंने देख चुका हूँ बहुत सारे इन डेप्थ जाके। तो किसी और प्लेटफॉर्म का ये बोलूँगा अपने आपको किसी प्लेटफॉर्म से बाउंड नहीं करो क्योंकि मैंने अपना आपको आज तक नहीं किया ठीक है। नॉलेज जहाँ से मिल रही है ले लो ठीक है लेकिन मेन चीज़ ये है कि आप ट्यूटोरियल्स में ना रुको। मैंने बहुत लोग देखे हैं क्योंकि That was happening to me for the longest time के मैं tutorials बड़े follow किया करता था जब मैं आज से 3-4 साल पहले जब मैंने start की थी development 4 साल पहले I guess मैंने start की थी development जब मैं अपने I guess intermediate कर रहा था अपना आखान कॉलेज में जब से मैं development कर रहा था तो उस वक्त ये होता था कि यार मैं tutorials बड़े follow करता था मुझे लगता था कि मैंने Django का 1 घंटे का tutorial देखा और मैं सीख गया तो फिर मुझे पता चला नहीं यार मुझे जब मैं कंप्यूटर पर कोड करने बैठता था तो मेरे प्रॉब्लम सॉल्विंग माइंड ही नहीं होता था मुझे समझ नहीं आता था क्या चीज़ें करूँ क्योंकि मैं ट्यूटोरियल्स पे लगता था कि हाँ हो गई लेकिन जब मैं करने बैठा तो प्रैक्टिस वाली बात है जो मेरे लिए काम किया वो प्रैक्टिस वाली बात थी मुझे प्रैक्टिस ने बनाया ठीक है। तो मैंने इसलिए इंटर्नशिप चैलेंज रखा था अपनी वर्कशॉप में कि हम लोग हैंड्स ऑन काम करें लेकिन ये सिंपल ऐसा ना हो कि यार यूट्यूब पर ट्यूटोरियल हो ठीक है आपने 2 घंटे मेरे 2 दिन में आके क्यों सुना अगर हम लोगों को सिंपल ट्यूटोरियल ही फॉलो कराना था। मैंने इसलिए बोला कि आपको ये सारी चीज़ें खुद करनी है फिर उसकी लिंक आपको मुझे भेजनी है एंड देन वी विल असेस योर कोडिंग स्टाइल और कोडिंग जितनी भी आपकी चीज़ें हैं तो एप्लीकेशन असेस करेंगे एंड देन वी कैन ऑफर यू इंटर्नशिप और परमानेंट जॉब एज वेल इन अल्लाफे और अल्लाफे ग्रुप। अल्लाफे की अब 2-3 चीज़ें आ गई सिर्फ लर्निंग प्लेटफॉर्म नहीं है उसकी 2-3 कंपनीज आ गई तो वी नीड डेवलपर्स और वी नीड एक्सपर्ट डेवलपर्स फॉर दैट तो वी आर शॉर्ट ऑफ डेवलपर्स गुड डेवलपर्स बेसिकली पाकिस्तान में मुश्किल से मिल रहे हैं आजकल तो ये रीज़न था। चलें लेट्स रैप दिस मीटिंग अप इट वाज एन ऑनर स्पीकिंग टू यू ऑल थैंक्स फॉर लिसनिंग टू मी फॉर कपल ऑफ आवर्स ठीक है मास वी कैन रैप दिस मीटिंग ठीक है थैंक यू सो मच कामरान फॉर योर वैल्यूएबल टाइम थैंक यू ऑल फॉर जॉइनिंग अस टुडे एंड टेक केयर अल्लाह हाफिज़।